27 come sta. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد على آله وصحبه أجمعين. پچھلی مجلس میں ہم نے دیکھا کہ تیسری چیز جو سلف کے منہج میں نہیں ہے وہ یہ کہ ایک انسان غیر معتبر لوگوں سے علم حاصل کرے. اب ہم دیکھیں گے چوتھی چیز کہ ایک انسان علم حاصل کرے لیکن اس پر عمل نہ کرے، یہ بھی سلف کے منہج سے نہیں ہے. شیخ محمد بن عمر بازمول حفظ اللہ فرماتے ہیں لیس من منہج السلف ترک العمل بالعلم وقد ورد يهتف العلم بالعمل فإن اجابه وإلا ارتحل. علم پر عمل نہ کرنا بھی سلف کا منہج نہیں ہے، علم پر عمل نہ کرنا بھی سلف کا منہج نہیں. سلف سے یہ بات بھی منقول ہے کہ علم عمل کو آواز دیتا ہے، اگر وہ آ جائے تو ٹھیک ورنہ چلا جاتا ہے. سلف علم اور عمل دونوں کو جمع کرتے تھے، چاہے عبادات کا معاملہ ہو یا حلال و حرام کا معاملہ ہو، خالق کے حقوق ہوں یا بندوں کے. سلف ہمیشہ اس بات کا اہتمام کرتے تھے کہ جو علم انہوں نے حاصل کیا ہے اس پر عمل بھی کریں، اس لیے کہ صرف علم نجات نہیں دلاتا ہے. اگر علم کے ساتھ عمل نہ ہو تو علم ہماری خلاف حجت بن جاتا ہے. حدیث میں جیسے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے والقرآن حجۃ لک او علیک، قرآن یا تو تیرے حق میں دلیل ہے، یا تو تیرے حق میں گواہ ہے، یا پھر تیرے خلاف گواہ ہے. اگر انسان قرآن کی باتوں پر ایمان لائے اور قرآن کے حکام پر عمل کرے تو قیامت میں قرآن اس کے لیے، اس کی نجات کے لیے گواہ ہونے. لیکن اگر قرآن کے احکام پر عمل نہ کرے بلکہ اس سے آگے بڑھ کر قرآن کی باتوں کا انکار کرے، اس میں شک کرے، تو قرآن اس کا حق ادا نہ کرنے کی وجہ سے قرآن قیامت کے دن اس کے خلاف گواہ بنے گا. تو علم اگر اس سے فائدہ نہ اٹھایا جائے تو علم نقصان پہنچاتا ہے. سلف کا کہنا ہے کہ علم اگر فائدہ نہ پہنچائے تو نقصان پہنچاتا ہے. علم کا فائدہ کیا ہے؟ ایک انسان اس علم کی روشنی میں اپنے عقائد اور اپنے اعمال کی اصلاح کرے. لیکن آدمی کے پاس علم جمع ہوتا جائے، وہ کتابوں پر کتابیں پڑھتا چلا جائے، علماء کی مجالس میں بیٹھے باتیں سنتا چلا جائے، لیکن اس کی زندگی میں کوئی تبدیلی نہ آئے، کوئی اصلاح اس کی زندگی میں نہ ہو، اور بجائے اصلاح ہونے کے وہ بگاڑ کی طرف جانے لگے، اس بات کی دلیل ہے کہ علم اس کو فائدہ نہیں پہنچا رہا ہے، یہ نقصان اٹھا رہا ہے. اس لیے ایک مسلمان کو چاہیے کہ جتنا بھی علم اس کے پاس ہے اپنی طاقت کے بقدر اس پر عمل کرنے والا بنے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں مثل علم لا يعمل به كمثل كنز لا ينفق منه في سبيل الله عز وجل. ایسا علم جس پر عمل نہ کیا جائے اس کی مثال ایک خزانے کی طرح ہے،
जिसमें से अल्लाह की राह में खर्च न किया जाए। अगर एक इंसान के पास माल है, सोना चांदी है, बल्कि खजाना उसका है, अगर उस माल में से वो अल्लाह की राह में जकात नहीं निकालता है तो कयामत के दिन वो माल उसके लिए अजाब का जरिया बनेगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्म को खजाने से ताबीर दी और इल्म पर अमल करने को, इल्म के तकाजों को पूरा करने को उसमें से जकात देने से तशबीह दी। ये हम सब जानते हैं कि माल में से जकात न देने वाला, खजाने में से जकात न देने वाला गुनाहगार है। इसी तरह से इल्म पर अमल न करने वाला गुनाहगार होता है। जकात न देने वाला कयामत के दिन अजाब का हकदार बनता है। इसी तरह से इल्म पर अमल न करने वाला कयामत के दिन अजाब का हकदार बनेगा। इल्म पर अमल करना या खजाने से इस्तिफादा करना या उसमें से जकात देना क्या है? इल्म पर अमल करना दो चीजें हैं। एक, अपनी जात के एतबार से अमली जिंदगी में इल्म के तकाजों को पूरा करें। अगर इल्म अकीदे से मुतालिक है, अकीदे की इस्लाह करें। इबादात से मुतालिक है, इबादात का एहतमाम करें। हुकूक से मुतालिक है, हुकूक की अदायगी का एहतमाम करें। हलाल और हराम के बारे में है, तकवा का रास्ता इख्तियार करें। हलाल को हलाल माने, हराम को हराम। लेकिन इसके साथ दूसरा उस पर अमल ये है कि उस इल्म को दूसरों तक पहुंचाए, खुसूसन जिनकी जिम्मेदारी उस पर है। जैसे अल्लाह ने फरमाया, हु अनफुसकुम अहलिकुम नारा, अपने आप को और अपने घर वालों को जहन्नम की आग से बचाओ। अली इब्न अबी तालिब रज़ी अल्लाहु तआला फरमाते हैं, अल्लिमू अनफुसकुम व अहलिकुमुल खैर। इमाम अल हाकिम ने इसको रिवायत किया है। अपने आप को और अपने घर वालों को खैर की बातें सिखाओ, खैर की तालीम दो। तो जिस इंसान के पास इल्म है, अपनी जात के एतबार से या दूसरों के एतबार से, वो मुकल्लफ होता है उस इल्म पर अमल का। खुद भी अमल करें, दूसरों को भी अमल करने वाला बनाए। बहुत से लोग इल्म हासिल करते हैं, खुद अमल करते हैं, घर वालों को अमल करने की तलकीन नहीं करते। अल्लाह ताला ने फरमाया, वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा। ऐ नबी, आप अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दीजिए और खुद भी उसका एहतमाम कीजिए। मालूम हुआ कि खुद भी अमल करना है, घर वालों को भी अमल की तलकीन करना है। हर मुसलमान अपने घर वालों के बारे में अल्लाह के यहाँ पूछा जाएगा। लिहाजा आदमी बाज़ोकात खुद तो पढ़ लेता है, सीख लेता है, उलमा के दुरूस में हाजिर होता है, किताबें पढ़ता है, खुद अमल करता है। बीवी नमाज नहीं पढ़ती है, बच्चे नमाज नहीं पढ़ते हैं, बेदीनी घर में होती, इसलाह नहीं करता है। इल्म के साथ अमल करना, अपने साथ अपने घर वालों की इसलाह करना, ये जिम्मेदारी हमारी है। सलफ इस बात का एहतमाम करते थे। अबू दर्दा रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं, इन्ना अख्वफ मा अखाफ अला नफ्सी अन युकाल ली या उवैमिर। सबसे ज्यादा अपने आप पर जिस चीज का मुझको डर है वो ये कि कयामत के दिन मुझे आवाज देकर पुकारा जाए, ए उवैमिर हल अलिमता, क्या इल्म तुम्हारे पास था, क्या तुमने हक को जाना, क्या तुमने इल्म हासिल किया। फअकूलु नअम, तो मैं जवाब में कहूँ कि हाँ, मैंने इल्म हासिल किया। फयुकालु ली, दूसरा सवाल मुझसे पूछा जाए, फमादा अमिलता फीमा अलिमत, जो कुछ तूने जाना उस पर कितना अमल किया। मालूम हुआ कि क़ियामत के दिन सिर्फ इल्म का हिसाब नहीं है कि इल्म हासिल किया कि नहीं, बल्कि दूसरा सवाल और दूसरा हिसाब और मुहासबा ही है कि जितना भी तू जानता था उस पर तूने कितना अमल किया। हम अपनी ज़िंदगी में देखें कि हमारे आमाल का क्या हाल है, नमाजों का क्या हाल है, तिलावत, जिक्र, हलाल और हराम और अल्लाह के जितने भी अहकाम हैं, जिन सिफात से हमको मुत्तसिफ होने का हुक्म अल्लाह ने दिया है, अल्लाह का खौफ, तक्वा, यकीन, तवक्कुल,
زہد و تقوی، ورع، خشیت، خشوع اور اس طرح سے جتنی بھی صفات ہیں کائیں ہمارے اندر، یقین، تواضع، محبت اللہ کی سب پر غالب آنا، رسول کی محبت سارے بندوں سے بڑھ کے ہونا، ساری مخلوقات سے بڑھ کے ہونا، اللہ کی محبت ساری محبتوں سے زیادہ ہونا، والذین آمنوا اشد حبا للہ، ایمان والے تو وہ ہیں جو اللہ کی محبت میں سب سے زیادہ شدید ہوتے ہیں. کہاں ہے ہماری زندگی میں یقین؟ کہاں ہے؟ وعلی اللہ فتوکلوا ان کنتم مؤمنین، اللہ ہی پر توکل کرو اگر واقعی تم ایمان والے ہو. تو یہ کہاں ہماری زندگی میں ہے؟ بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، اللہ نے کہا بلکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو جبکہ آخرت زیادہ بہتر ہے، زیادہ باقی رہنے والی ہے. تو انسان سے زندگی میں اعمال کا محاسبہ قیامت کے دن ہوگا کہ تو نے کتنا عمل کیا. اقتداء العلم العمل میں اس کو ابن ابی خیثمہ نے روایت کیا ہے. ابن مسعود رضی صحابہ کا طریقہ کیا تھا؟ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان الرجل منا اذا تعلم عشر آیات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن یا حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. ہم میں سے کوئی بھی آدمی جب 10 آیتیں سیکھتا تھا تو ان سے آگے نہیں بڑھتا تھا جب تک کہ ان کے معانی اور ان کے عمل کو سیکھ نہیں لیتا. صحابہ معانی بھی سیکھتے تھے قرآن کے اور عمل بھی سیکھتے تھے. صحابہ علم اور عمل دونوں کو سیکھتے تھے. آج ہمارے دور میں یہ ہو گیا ہے کہ ہم صرف علم سیکھتے ہیں، عمل نہیں. تو عمل علم کا ثمرہ ہے. ایسا پیڑ جو پیڑ ہی ہو، پھلدار نہ ہو، سایہ دار نہ ہو، کاٹ دیا جاتا ہے. ہماری مثال ایسے پیڑ کی نہیں ہونا چاہیے، بلکہ مومن کی مثال اللہ تعالیٰ نے دی تُؤْتِي أُكُلَهَا كُلَّ حِينٍ بِإِذْنِ رَبِّهَا، وہ اپنا پھل دیتا ہے ہر موسم میں اپنے رب کے حکم سے. یا تو یہ معنی ہے کہ سارے موسموں میں، یا پھر جب بھی موسم آتا ہے پھل دیتا ہے. تو مومن کو پھلدار ہونا چاہیے، وہ علم اگر لے تو اس کے ساتھ عمل دے. اگر زندگی میں عمل ہے تو اس کا علم اس کے لیے نجات کا ذریعہ ہے، لیکن اگر اس علم کے مطابق عمل نہیں ہے تو وہ علم قیامت کے دن وبال بن سکتا ہے. یہ جو بات میں نے کہی ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس کو امام ابن جریر الطبری نے اپنی تفسیر میں روایت کیا ہے. ابو عبد الرحمن کہتے ہیں حدثنا من کان یقرئنا من اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی نے حدیث بیان کی جو ہمیں قرآن پڑھاتے تھے. انہوں نے کہا انہم کانوا یقترئون من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشر آیات، صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 آیتیں پڑھنا سیکھتے تھے، 10 آیتیں پڑھنا سیکھتے تھے. فلا یأخذون فی العشر الاخرى حتی یعلموا ما فی هذه من العلم والعمل، وہ ان 10 آیتوں کے آگے مزید 10 آیتیں اس وقت تک کہ نہیں سیکھتے جب تک کہ ان 10 آیتوں کا علم اور عمل دونوں سیکھ نہیں لیتے. ان 10 آیتوں کا علم بھی سیکھتے اور عمل بھی سیکھتے. قالوا، اور کیا کہا انہوں نے، فعلمنا العلم والعمل، ہم نے علم اور عمل دونوں سیکھا. صحابہ کا کمال کیا ہے؟ صحابہ کا کمال یہ ہے کہ انہوں نے علم نافع اور عمل صالح دونوں کو جمع کیا. علم نافع اور عمل صالح، ان کے پاس فضولیات والا علم نہیں تھا، بےہودہ باتوں کا علم ان کے پاس نہیں تھا، نقصان دینے والا علم ان کے پاس نہیں تھا، نفع بخش علم. اور ان کا عمل بدعات اور ریاکاری سے پاک تھا، عمل صالح. علم نافع اور عمل صالح جس کی زندگی میں آ جائے یہ کامیاب انسان ہے. ہمیں اپنی زندگی میں اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ ہمارے علوم فضولیات سے بچتے ہوئے نافع علوم بن جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بھی کی ہے اللہم انی
اعوذ بك من علم لا ينفع. اے اللہ میں تیری پناہ مانگتا ہوں ایسے علم سے جو نفع نہ دے. نفع نہ دے دو طرح سے، ایک ایسا علم حاصل کروں جو نقصان دینے والا، ایسے علم سے بھی بچا. دو، ایسے علم سے جو نفع نہ دے کہ میں علم تو حاصل کر لوں لیکن عمل نہ کروں، وہ علم میرے ایمان میں ترقی اور اصلاح، میرے اعمال میں بھلائی صلاح نہ پیدا کرے، ایسا علم جو میری زندگی میں تبدیلی نہ لائے. تو اے اللہ میں ایسے علم سے تیری پناہ مانگتا. تو صحابی کہتے فعلمنا العلم والعمل، ہم نے علم اور عمل دونوں کو سیکھا. امام احمد نے اپنی مسند میں اس روایت کو نقل کیا اور یہ حدیث حسن درجے کی ہے. سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں العلم یهتف بالعمل فإن اجابه وإلا ارتاح. علم عمل کو آواز دیتا ہے، اگر عمل آ جائے اس کی آواز پر، اس کی پکارنے پر، تو علم رکتا ہے، اور اگر عمل نہ آئے تو علم چلا جاتا ہے. کتنی آسان سی بات ہے لیکن کتنی بڑی بات اس میں. معلوم ہی ہوا کہ جیسے کوئی انسان آپ کے گھر کے باہر آتا ہے اور دستک دیتا ہے یا آواز دیتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ آئیں اور اس سے ملاقات کریں. اگر آپ نہ آئیں ایک بار، دو بار، تین بار، الاستئذان ثلاث، استئذان تین بار ہوتا ہے، تین بار بلانے کے بعد بھی اگر آدمی نہ آئے آدمی واپس چلا جاتا ہے، شرعی حکم بھی اس کو یہی ہے. اسی طرح سے علم آواز دیتا ہے، اگر اس کے مطالبے پر عمل آ جائے تو علم میں بقا ہوتی ہے، لیکن اگر علم آ جائے اور عمل نہ آئے تو علم چلا جاتا ہے. معلوم یہ ہوا کہ عمل علم کی بقا اور حفاظت کا ذریعہ ہے. اگر زندگی میں عمل نہ ہو تو علم ضائع ہو جاتا ہے. معلوم یہ کہ اصل علم وہ ہے جس میں عمل ہو، ورنہ خالی معلومات ضائع ہو جاتی ہے. ایسی معلومات سے، ایسے علم سے برکت نکل جاتی ہے، وہ انسان کی زندگی میں، اپنی اور دوسروں کی زندگی میں تبدیلی نہیں لاتی ہے. جو آدمی عمل نہیں کرتا ہے اس کی بات میں قوت نہیں ہوتی ہے، لوگوں کے دلوں پر اس کا اثر نہیں ہوتا ہے، لوگ اس کی بے عملی کو دیکھ کے اس کی بات کا اثر نہیں لیتے ہیں. لہذا ایک انسان کو چاہیے کہ وہ علم حاصل کرے تو اسی کے ساتھ، اس فکر کے ساتھ حاصل کرے کہ مجھ کو اس پر عمل بھی کرنا ہے، اس نیت کے ساتھ حاصل کرے. بلکہ بہت سارے لوگ دروس میں آنا چھوڑ دیتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ علم علم علم، تھک جاتے ہیں. اور سب کچھ ہم نے سن لیا، سمعنا و سمعنا، ہم نے سب سن لیا. ہاں ان کا قول یہ ہے، سمعنا و اطعنا تو ہونا چاہیے، لیکن سمعنا و سمعنا، یہود کا تھا کہ سمعنا و عصینا، ہم نے سنا لیکن مانیں گے نہیں، نافرمانی کریں گے. مومنین کا قول کیا ہے؟ سمعنا و اطعنا. اب دیکھیے کہ سماع کے بعد طاعت. تو سننا جب ہے، سن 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 کے سننی نہیں، بلکہ سن ہو گیا ایک دم، بہت سنا میں بس سب. اس لیے بہت سارے لوگ سننے کا شوق رکھتے ہیں اور ایک ڈال سے دوسری ڈال پر جاتے ہیں. ان کو سن لیا ہم، تھک گئے، اب سب معلوم ان کے پاس کتنا ڈیٹا ہے، اب دوسرے کے پاس جائیں گے. بس ان کی زندگی میں تبدیلی نہیں آتی ہے. وہ ایک ڈال سے، ایک شاخ سے دوسری شاخ پر بیٹھتے ہیں تتلی کی طرح، چڑیا کی طرح، اور کبھی بھی وہ دیندار نہیں بنتے. وہ کان کے عیاش بنتے ہیں. کان کے عیاش، یہ بھی عیاشی ہے. فلاں بہت چٹپٹی باتیں کرتا ہے اس کو سنیں گے، فلاں للکارتا ہے اس کو سنیں گے. ان کا وہ ٹھنڈا ٹھنڈا ہے، دوسرے کو سنیں گے. ان کا سن لیا تھوڑا سا، اب دل نرم کرنے والا سنیں گے، تھوڑا گرم کرنے والا سنیں گے. اس طرح سے جو ہے لوگ عیاش ہوتے ہیں، جیسے کھانے بدلتے رہتے ہیں، ایک کھانے سے اتارنے کے بعد دوسرا کھانا، وہ لذت کے لیے ہوتا ہے. یاد رکھیے دوا کڑوی ہوتی ہے لیکن آدمی پیتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ اس میں نفع ہے، اس میں شفا ہے. اس لیے بعض علماء کی نصیحتیں کڑوی ہوتی ہیں لیکن اس میں لذت وہ نہیں ہوتی جو آپ کو چاہیے، کہ دوا ایک دم مٹھائی کی طرح ہو کے کھاتی، ڈاکٹر کہے تھوڑی اور دیجیے، ایسی دوا نہیں ہوتی ہے. دوا میں کڑوا پن ہوتا ہے، اس میں میٹھا ملا ہے تب بھی وہ مزہ نہیں آتا، لیکن آدمی اس کو کھاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کا فائدہ ہے.
आप इल्म हासिल करें अमल के लिए, आप दीनी मजालिस में बैठें, मैं जो बात कह रहा हूँ उसको अगर आप याद रखें, अल्लाह मुझको भी और आपको भी इससे फायदा पहुंचाए। दीनी मजालिस में सिर्फ इल्म के लिए नहीं बैठें, दीनी मजालिस में इल्म के साथ ईमान की तजदीद के लिए बैठें। आदमी कभी उकताएगा नहीं, वही बात 500 बार सुनेगा लेकिन हर बार अपने दिल को देखे, दिल में आज तब्दीली आई कि नहीं, नहीं आए तो फेल हुआ, फिर बैठना चाहिए तुझको। ये हाल अगर हमारा हो जाए, हम ईमान के लिए अगर दीनी मजालिस में बैठे तो कभी नहीं होता है। हम बोलने वाले को देखने के बजाय अपने कल्ब का जायजा लें तो हम कभी नहीं बताएंगे। क्यों? इसलिए कि उसमें तरक्की का रास्ता आसमान की तरह है, कभी खत्म नहीं होगा, लिहाजा आदमी का आना भी खत्म नहीं होगा। तो इल्म अमल को आवाज देता है। छोटी छोटी चीजें अपनी जिंदगी में लाए, कितनी चीजें आदमी करता नहीं करता। नींद में से उठा, दुआ उसकी है, नींद में से बेदार होने के बाद दुआ है। आदमी पढ़े, सालों साल नहीं पढ़ा है, सालों साल जब बच्चे होते तब उसको पढ़ाता है, खुद कौन पढ़ेगा, बच्चों को पढ़ाने वाला पढ़े, खुद से पढ़। घर से निकलते वक्त दुआ पढ़, गाड़ी पर सवार हो रहा है दुआ पढ़, सफर में जा रहा है वापस लौट रहा है, मस्जिद में दाखिल हुआ मस्जिद से खारिज, इस सारे अमाल कौन करेगा, किसके लिए? बहुत सारे लोग दुआएं भूल जाते हैं। क्यों भूलते हैं? इसलिए पढ़ते नहीं। अमल इल्म की हिफाजत करता है, अगर अमल ना हो इल्म जाया हो जाता है। इब्ने कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, इल्म की हिफाजत के सबसे अजीम शान वसायल में से खुद अमल है। जब आदमी अमल करता है तो इल्म बाकी रहता है, बल्कि इल्म में बरकत आती है। वल्लदीन हतदौ ज़ादहुम हुदा व आताहुम तक्वा, जो लोग हिदायत को अपनाते हैं हम उनकी हिदायत को और बढ़ाते हैं, बल्कि मजीद उन्हें तकवा उनका अता करते हैं। आदमी जब हिदायत पर अमल करता है हिदायत बढ़ती है, जब हिदायत पर अमल करता है हिदायत बढ़ती है। वल्लदीना जाहदू फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जब आदमी अमल का मुजाहदा करता है अल्लाह इल्म की हिदायत देता है। जब आदमी अमल का मुजाहदा करता है अल्लाह ताला उसके इल्म में हिदायत शामिल करता है। ऐसा इल्म किसी काम का नहीं जिसमें हिदायत ना हो, ऐसा इल्म क्या फायदेगा जिसमें हिदायत इंसान को न मिले। लिहाजा अल्लाह ताला उसके इल्म में हिदायत डालता है। लनहदियन्नहुम सुबुलना, हम अपनी राहों की रहनुमाई उसको अता करते हैं। ये बात याद रखने की है कि हम अपनी जिंदगी में अमल लाएं। ये चौथी चीज थी जिसको हमने समझा। नंबर 5, जो चीज सलफ के मनहज में नहीं है उसमें से 5वीं चीज यह है कि इंसान तौहीद से लापरवाही बरते। तौहीद के मामले को हल्का समझ, तौहीद का एहतमाम न करे खुद भी और तौहीद की दावत के मामले में सुस्ती करे, तौहीद की दावत को कम तर समझे। मिसाल के तौर पर इस सिलसिले में शेख मोहम्मद इब्न उमर बाज़मू रहमतुल्लाह कहते हैं, लैस मिन मनहज السلف إهمال الكلام في توحيد الله تعالى وتقرير ذلك في النفوس فإنه الأساس الذي يقوم عليه بناء الإسلام في كل أحد। कहते हैं अल्लाह की तौहीद पर गुफ्तगू से और लोगों के दिलों में इस तौहीद को साबित रासिख करने और जमाने से लापरवाही बरतना सलफ का मनहज नहीं। अल्लाह की तौहीद पर गुफ्तगू करने से लापरवाही बरतना, जैसे मिसाल के तौर पर अगर दुरूस का सिलसिला चले तौहीद फिर तौहीद फिर अल्लाह पर ईमान, अल्लाह के बारे में कुछ बातें, अल्लाह के असमा से बात, आदमी का कब तक तौहीद? थोड़ा हालात हाजरा पर भी बोलो, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, इनके पास तो तौहीद ही तौहीद है, सिर्फ तौहीद से होता क्या, हालात बदल देंगे दुनिया के। थोड़ा हालात हाजरा पर बोलो, सियासत पे बोलो, फला चीज पर बोलो फला, हालांकि कोई ऐसा नहीं है कि सिर्फ तौहीद पर बोलता है। उलमा एक तवाजुन के साथ तौहीद है, इत्तिबाए सुन्नत है, फिक्र है, तफसीर है, सारी चीज़ों पे बोलते हैं लेकिन उनका जोर तौहीद पर होता है कि तौहीद की तकरार होती है, बार बार वो आता है, उसकी कसरत होती है। लेकिन बहुत सारे चीज़ों को ये चीज़ गरा गुजरती है, क्या बार बार तौहीद? जो ये समझता है वो सलफ के मनहज पर नहीं है, जो तौहीद का एहतमाम नहीं करता है और उस पर गुफ्तगू से और लोगों के दिलों में इस तौहीद को साबित करने और जमाने से
लापरवाही बरतता है वो सलफ के मनहज पर नहीं है। इसलिए कि तौहीद ही वो बुनियाद है जिस पर हर शख्स की जिंदगी में इस्लाम की इमारत कायम होती है। तौहीद के बगैर दीन का वजूद ही नहीं। तौहीद मरकजी दावत है अंबिया की। तौहीद के बगैर नजात नहीं। तौहीद के बगैर आदमी मुसलमान नहीं हो सकता है। इस सिलसिले में एक हदीस हमारी मजीद रहनुमाई करती है कि तौहीद सबसे अहम है, सब चीजों पर मुकदम है। इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, लम्मा बअथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुआद इब्न जबल इला नहवी अहले यमन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मुआद इब्न जबल को यमन की तरफ रवाना किया दावत देने के लिए, قال له उनसे कहा, انك تقدم على قوم من اهل الكتاب, तुम एक ऐसी कौम की तरफ जा रहे हो जो किताब दी गई है, जो अहले किताब है, आसमानी किताब के हामिल हैं। فليكن اول ما تدعوهم الى اي واحد الله تعالى, सबसे पहली चीज जिसकी तरफ तुम उनको दावत दोगे वो इस अल्लाह ताला की तौहीद है। अल्लाह की तौहीद की तरफ सबसे पहले तुम उनको दावत दोगे। فاذا عرفوا ذلك, जब वो इस तौहीद को समझ लें, فاخبرهم ان الله قد فرض عليهم خمس صلوات في يومهم وليلتهم, जब वो तौहीद को समझ ले, पहचान ले, उसकी मारिफत उन्हें हो जाए तो उन्हें बताओ कि अल्लाह ताला ने उन पर पांच नमाजें फर्ज की हैं दिन रात में, उनके दिन में और रात में, दिन रात में कुल मिला के पांच नमाजें अल्लाह ने फर्ज की हैं। फ़इदा सल्लौ, जब वो पांच नमाजें अदा करें, इसका एहतमाम करने लगे, आखबिर हूँ ان الله افترض عليهم زكاه في اموالهم, الله تعالى نے ان کے مالوں میں بھی زکات فرض کی ہے, تو خذ من غنيهم وترد على فقيرهم, وہ مال و زکات ان کے غنی سے لیا جائے گا اور اس مال کو ان کے فقراء میں تقسیم کیا جائے گا, فاذا اقروا بذلك فخذ منهم, جب وہ اس کا بھی اقرار کر لیں تو ان سے زکات قبول کرو, ان سے لو, وَتَوَقَّ كَرَائِمَ أَمْوَالِ النَّاسِ, और खबरदार लोगों के जक़ात में उनके बेहतरीन माल लेने से बचना। बेहतरीन माल घटिया माल, उनके दरमियान में दरमियानी माल होता है, जक़ात में वो माल लेना, बेहतरीन माल मत लेना, घटिया माल भी नहीं, दरमियानी किस्म का माल लेना। और मुस्लिम के अल्फाज हैं, فَلْيَكُنْ أَوَّلَ مَا تَدْعُوهُمْ إِلَيْهِ عِبَادَةُ اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ, सबसे पहली चीज जिसकी तरफ तुम उनको बुलाओगे वो अल्लाह, एक अल्लाह की इबादत है। यह हदीस जिसको इमाम अल-बुखारी और मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है, इस हदीस से मालूम होता है कि नमाज से भी पहले तौहीद है, ज़कात से भी पहले तौहीद है। नमाज इबादत में सबसे अफजल है, ज़कात बंदों की सलाह भी उसमें है और रब्बुल आलमीन का माल में हक है, लेकिन नमाज और ज़कात से पहले तौहीद है। और आप गौर करें, जिनके पास भेज रहे हैं वो सिरे से मुशरिक भी नहीं, अल्लाह ने मुशरिकीन से उनको कदरे अलग किया है, अगरचे वो भी शिर्क में मुब्तला थे, लेकिन वो अहले किताब हैं। और उनके बारे में कहा गया, या अहले किताब तआलू इला कलिमतिन सवाइन बैनना व बैनकुम अल्ला नअबुद इल्लल्लाह, के अहले किताब आओ एक ऐसे कलिमे की तरफ जो तुम्हारे और हमारे दरमियान में सवा है, बराबर है, तुम भी मानते हो हम भी मानते हैं, दोनों के दरमियान मुश्तरक और मकबूल है। क्या है वो? अल्लाह नअबुदा इल्लल्लाह, कि हम अल्लाह के सिवा किसी और की इबादत न करें। तो ये जो तौहीद है उनके यहाँ थी, आज भी उनके यहाँ ओल्ड टेस्टमेंट में, न्यू टेस्टमेंट में आज भी उनके पास है। इसके बावजूद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआद इब्न जबल को तौहीद की तालीम के लिए भेजा। आज बहुत सारे मुसलमान कहते हैं, आप तौहीद तौहीद कहते हैं, हम तो मुसलमान हैं, हमको तौहीद आप सिखा रहे हैं, तौहीद हमको मालूम है क्या है, अल्लाह एक है, ये तौहीद है। तो अरब के मुशरिकीन कितने अल्लाह को मानते थे? वो भी तो एक अल्लाह को मानते थे, नहीं अल्लाह एक है, अल्लाह सबसे बड़ा है, अच्छी बात। अरब के मुशरिकीन क्या अल्लाह के बराबर किसी को मानते थे? والذين اتخذوا من دونه اولياء ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفى,
سارے بت ان کے اللہ کی طرف تقرب کے لیے تھے، وہ اللہ سے چھوٹے مانتے تھے ان کو، اللہ کو سب سے بڑا مانتے تھے، اللہ کے قریب ہم کو یہ کریں گے، ان کا مقصود اللہ کا تقرب تھا. آج بہت سارے لوگ نادانی میں کہتے ہیں بھائی کیا آپ لوگ مسلمانوں میں توحید کی دعوت دے رہے ہیں، کلمہ پڑھتا نہ ہو، کلمہ تو اہل کتاب بھی پڑھتے تھے، اللہ نعبد الا اللہ وہ بھی مانتے تھے، سارے نبیوں نے توحید کی دعوت دی، لیکن بعد میں ان کی قوموں میں بگاڑ آیا. تو جیسے یہود و نصارہ کی توحید میں بگاڑ آیا، مسلمانوں میں ایک بڑے طبقے کی توحید میں بھی تو بگاڑ آیا، اور اس کی خبر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے چکے ہیں. آپ نے کہا بدا الاسلام غریبا وسيعود غریبا کما بدا یا سيعود کما بدا غریبا، اسلام جب شروع ہوا اجنبی تھا. ابراہیم علیہ السلام کی توحید کی تعلیمات میں لوگوں نے اتنی تبدیلیاں کر دی تھی کہ توحید کی دعوت ختم ہو کے شرک بن چکا تھا، سماج کا رائج سکہ شرک تھا. اس وقت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب توحید کی دعوت دی تو اجنبی غیر مانوس آواز تھی. بعد کے ادوار میں پھر ایسا ہی ہو جائے گا کہ خالص توحید کی دعوت دینے والا سماج میں اجنبی ہو جائے گا، اس کی دعوت اجنبی ہو جائے گی. تو آج وہی حال ہے، کوئی آدمی اولیاء سے اگر نہیں مانگتا ہے تو وہ آدمی کافر ہے، وہ گستاخ ہے. وہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مشکل خوشا عالم الغیب اگر ہر جگہ حاضر ناظر نہیں مانتا ہے، ایسا آدمی گستاخ رسول ہے. تو آج شرکیات امت میں اتنے عام ہو چکے ہیں کہ جو آدمی اس کو نہیں کرتا ہے وہ گمراہ ہے، وہ بے دین ہے. آج بہت ضرورت ہے اس کی کہ توحید کی دعوت ہم دیں. اس حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے کہ کتاب کے حاملین بھی توحید کے محتاج ہیں. آپ دیکھیں مدینہ میں بھی آپ دیکھیں گے آیت الکرسی کہاں نازل ہوئی، مکہ میں نہیں. اللہ کے بارے میں اللہ لا الہ الا ہو پہلی بات اس میں کیا ہے؟ توحید. لیکن وہ مدینہ میں نازل ہوئی، سورۃ البقرہ میں. سورۃ الحشر کی آیات واللہ الذی لا الہ الا ہو، سورۃ الحشر کی آیت کہاں نازل ہوئی؟ مدینہ میں. آپ دیکھیں گے مدینہ میں بھی توحید کی آیات نازل ہوتی رہی ہیں. اللہ کا تعارف کیا مدینہ میں نہیں ہوا، مکہ میں نہیں ہوا جو مدینہ میں ضرورت پڑ رہی ہے؟ اللہ کا تعارف قرآن میں بار بار آپ کو ملے گا. کیوں؟ اس لیے کہ مومن کی توحید ہمیشہ اس کی تجدید ہوتی رہنا چاہیے. ایک بار سن لیا ختم ہو گیا، نہیں، بلکہ بار بار اللہ کے بارے میں قرآن میں آپ کو ملے گا، احادیث میں آپ کو بار بار ملے گا. من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلا یؤذی جارہ فلیکرم ضیفہ فلیقل خیرا او لیصمت، کئی حدیث آپ کو ایسے ملیں گے. آپ کو حدیث میں اذکار آپ کو بار بار ملیں گے، لا الہ الا اللہ کتنے اذکار کا حصہ ہے. توحید کی اہمیت ہے، اسی لیے اس کو دین میں کئی اذکار اور اعمال اور عبادات کا حصہ بنا دیا گیا ہے، اذان میں، نماز میں، خطبے میں، یہ ساری چیزوں میں توحید آپ کو ملے گی. تو توحید ضروری ہے، اس کو بولتے رہنا چاہیے، بیوی بچوں میں، دوست احباب میں، مساجد میں، اب جہاں آپ کام کرتے ہیں، آپ کے رشتہ داروں میں توحید کا تذکرہ چھوڑنا نہیں چاہیے. جو آدمی کیا بس ہو گئے توحید، اب آگے بڑھو، پہلی جماعت کے بعد دوسری میں جاتے نا آپ، ہمیشہ پہلی میں بیٹھتے آپ، کب تک توحید؟ ایسے لوگ آتے آپ کے پاس، تھوڑا حالات حاضرہ پہ بھی غور کرو اور تھوڑا حکومت الہیہ کے قیام کے لیے بھی چلو. ہاں ہاں، اخوانی بالکل پسند نہیں کرتے. اچھا توحید قبول، ہم بھی مانتے توحید، بلکہ تمہاری توحید صحیح نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تم کیا کرتے ہو؟ ہاں، توحید کی خاص قسم ہے، تم لوگ اس کو نہیں مانتے ہو، توحید حاکمیت. توحید حاکمیت الگ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ربوبیت میں آ جاتی ہے کہ ساری کائنات کا حاکم کون ہے، چاہے وہ کونی اعتبار سے ہو یا شرعی اعتبار سے ہو، حکم اللہ ہی کا چلتا ہے آسمان و زمین میں، اور شریعت کے احکام اللہ ہی کی طرف سے نازل ہوتے ہیں، انہی کا نفاذ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ تو ربوبیت میں آ جاتا ہے، وہ رب ہے ہمارا، وہ مالک ہے، وہ حکم دے گا، ہم مانیں گے اس کو، ہم بندے ہیں اس کے. لیکن الگ سے کاٹ کے ان کا مقصود کیا ہے؟ لوگوں کو گمراہ کرے اور حکام کی تکفیر کرے. اس توحید کے ذریعے سے وہ کیا چاہتے ہیں؟ حکام کی تکفیر کرے. تو ایسے لوگوں کے دھوکے میں آپ نہ آئیں.
आयत भी पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे? वमन लम यहकुम बिमा अंजल अल्लाह फौलाइका हुमुल काफिरून, जो अल्लाह के नाजिल किए हुए के मुताबिक फैसला न करे ये काफिर है। और इसकी जद में सारे मुसलमान काम करते हैं, अपने आप को कभी नहीं रखते, क्योंकि यहां मन है। मन में कौन आता है? उमूम का सैगा है। आप उसको हाकिम के साथ खास करने की वजह क्या है? वो जज के लिए भी होगा, वो चौपाल में कोई हाँ दो लोगों के बीच में फैसला करने वाला है, ससुर भी हो सकता है जो बेटी और दामाद के बीच में फैसले के लिए बैठा हुआ है। मन लम यहकुम बिमा अंज़लल्लाह, मन में उमूम है, तो फिर उसको काफिर क्यों नहीं बताता है? तो ये जो है तकफीर के रास्ते पर, खवारिज के रास्ते पर जाने का जरिया है। तो तौहीद के नाम पर भी बाज़ औक़ात बुत परस्ती, आप देखिए एक आदमी का ज़हन इख़वानी है, उसका लिटमस टेस्ट क्या है? उसका टेस्ट ये है कि आप तागूत बोलते हैं उसके ज़हन में हुकूमत आती है, तागूत बोलते ही उसके ज़हन में क्या आएगी? गवर्नमेंट। उसके ज़हन में बुत नहीं आएंगे, उसके ज़हन में कब्रें नहीं आएंगी, उसके ज़हन में शैतान नहीं आएगा, उसके ज़हन में फौरन कौन आएगा? हाकिम, गवर्नमेंट, खुसूसन सऊदी गवर्नमेंट। तो ये जो चीजें हैं ये सारी खुराफात है। एक आदमी को चाहिए कि तौहीद को पूरी तरह माने, नहीं कि किसी एक खास चीज को पकड़ के चले। और आप देखिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी वक्त में, जबकि आप अपने चेहरे पर चादर डाल लेते थे, जब दम घुटता था तो चादर हटा लेते थे, उस वक्त में आप किस शिर्क के बारे में फिक्रमंद थे, किस बुराई के बारे में आप बहुत ही हसास और आप बहुत ही फिक्रमंद थे? आप कह रहे थे लानतुल्लाह अलल यहूदी वन्नसारा इत्तखदू कुबूर अंबियाइहिम मसाजिद, अल्लाह की लानत हो यहूद नसारा पर, उन्होंने अपने नबियों की कब्रों को सज्जागाह बना लिया, मस्जूद बना लिया। तो ये कब्र परस्ती आखिरी फिक्र नबी की है, इसको तो छोड़ दिया। बल्कि यहां तक के बाज़ औक़ात इतनी हमदर्दी आ जाती है कि वो बेचारे मंदिरों को भी साफ करना शुरू कर देते हैं। ज़हन आप सोचिए, जो लोग जानते हैं उनको मालूम है कि इतना ज्यादा एकता और भाईचारा है कि फिर एक तो उनको हुक्काम नहीं चलेंगे मुसलमान, वो तागूत हैं, काफिर हैं, और यहाँ अगर बुत परस्ती करने वाले उनके बुतों की जगह है उनकी सफाई करके उनको मामूर करना, तो ये भी उनके अमाल में शामिल हो जाता है। क्यों? इसलिए कि शिर्क के नाम पर उन्होंने सिर्फ क्या सुना? हुकूमत वाला शिर्क, बुतों वाला शिर्क उनको नहीं मालूम, कब्रों वाला शिर्क उनको नहीं मालूम, और इस तरह की कई सूरत शिर्क उनको नहीं मालूम। अगर उन्होंने सीखा तो कौन सा? हुकूमत वाला शिर्क। तागूत कौन सा? हुकूमत वाला तागूत। तो ये जो है ये अधूरा इल्म है, ये खतरनाक है, ये खतरनाक है। तो इंसान को चाहिए कि तौहीद को अपनी पूरी तफासील के साथ सीखे, न कि एक टुकड़ा लेके आदमी एक चश्मा पहन के तौहीद को पढ़े, ऐसा ऐसा ठीक नहीं है। तो तौहीद सीखना जरूरी है, हालात हाजरा अपनी जगह है, लेकिन तौहीद सीखना सबसे ज्यादा जरूरी है। कब्र में जाते क्या पूछेंगे? तुम्हारा खलीफा कौन था? पहला सवाल कब्र का क्या है? हालात हाजरा बताओ, किस मुल्क के थे, हाँ रेवोल्यूशन लाने में तुमने क्या किया, हुकूमत कायम की कि नहीं, क्या पूछेंगे? सबसे पहले क्या पूछा जाएगा? मर रब्बुक। और अबू दाऊद की रिवायत के अल्फाज है मा कुंत तअबुद, मा कुंत तअबुद, किसकी इबादत करता था? अब असल सवाल पहला अल्लाह के बारे में है, तूने अल्लाह को नहीं जाना और बातिल चीजों को सबको जाना, अल्लाह को तू नहीं जानता, इसलिए आप इन लोगों से देखें, इनसे बात करें, उनको अल्लाह के बारे में मोटी मोटी बातें भी मालूम नहीं होती। इस दौर का नौजवानों के लिए बड़ा फितना है कि वो तौहीद से ज्यादा और दीन के बकिया शोबों से ज्यादा सियासत के शोबे में बहुत इंटरेस्टेड होते हैं। हम सियासत से मना नहीं करते, आप पढ़ो, देखो, अखबार देखो, सब देखो, आप पॉलिटिक्स में किताबें पढ़ लो आप, लेकिन आप तौहीद छोड़ के नहीं कर सकते, इसको तौहीद को आप कमतर बना के नहीं कर सकते। ये क्या बार बार तौहीद? नहीं, इसलिए कि कब्र में आपको सबसे पहले ही काम आने वाला है। पहला इंटरव्यू जो आपका होगा उसमें फेल हो गए, बाद में फेल ही होने वाले हैं। कब्र की मंजिल सबसे भयानक मंजिल है, यहाँ पास तो पास, यहाँ फेल तो फेल। लिहाजा कब्र में सबसे पहले अल्लाह के बारे में पूछा जाएगा।
लिहाजा आदमी को चाहिए कि तौहीद का एहतमाम करे, अपनी ईमान की इसलाह करे। जुंदुब इब्ने अब्दुल्लाह अल बजली रदी अल्लाह तआला कहते हैं कुन्ना मअ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व नहनु फितियालुन हजाबिरा, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहा करते थे, आपकी सोहबत में रहते और हम नौजवान थे, कम उम्र नौजवान थे, अभी अभी जवानी की उम्र पहुंचे हुए। फितियानुन हजाबिरा फतअल्लमनल ईमान क़ब्ल अन नतअल्लमल कुरआन, तो हमने ईमान सीखा इससे पहले कि हम कुरान सीखते। बाद लोगों ने इस पर बहुत शोचा उठाया था जब मैंने एक बार कहा था कि तफसीर का इल्म हासिल करना, सीरत और ये सब चीजें, इनसे ज्यादा अहम तौहीद है। बाद में कहा देखो तफसीर नहीं मना कर रहे, तफसीर से हम मना नहीं कर रहे हैं, तफसीर ये जो कौल है सहाबी का इसका क्या करेंगे कि फरमाते हैं फतअल्लमनल ईमान क़ब्ल अन नतअल्लमल कुरआन, हमने ईमान सीखा इससे पहले कि कुरान सीखते, और थुम्म तअल्लमनल कुरआन इसके बाद हमने कुरान सीखा, फज़दना बिही ईमाना तो हमारा ईमान और बढ़ गया कुरान के जरिए से। पहले उन्होंने अकीदे की बुनियादी चीजें सीखी, तौहीद को सीखा, तौहीद को सीखा, ऐसा नहीं कि कुरान को छोड़ दिया, कुरान की आयात अहादीस की रोशनी ही में सीखा, लेकिन पहले वो बातें सीख ली जो अकीदे की बुनियादी चीजें हैं, तौहीद से मुतालिक हैं, उसके बाद सारी तफासिल कुरान की हैं, किस्से हैं उसमें, मिसालें उसमें हैं, मुस्तकबल की खबरें हैं, माजी के वाकयात हैं, कुरान के अंदर बहुत कुछ है, उस सारे उलूम आदमी हासिल कर रहा है, उसको तौहीद मालूम नहीं, तो ऐसा इंसान नाकाम है। लिहाजा जो आदमी कुरान की तफसीर में लग जाए और तौहीद ना सीखे, ये आदमी गलत रास्ते पर है, ये सहाबा के रास्ते पर नहीं। उसको चाहिए कि पहले एक आदमी मुसलमान हो रहा है, उसको क्या पढ़ाएंगे आप, पहले उसको क्या कुरान की कोई सूरत पढ़ाएंगे आप, उसको कलीमा पढ़ाएंगे, बोल अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, ये पहले सीखेगा वो, या पहले सीखेगा कि कुरान की कोई सूरत है, दूसरी सूरत पढ़ेगा वो, कुरान से पहले तौहीद का कलीमा, अब बोले ये अफजल है कि कुरान अफजल है, कुरान अफजल है, अल्लाह का कलाम इन्ना खैर अल हदीद किताबुल्लाह, लेकिन इस्लाम में एंट्री के लिए इसको क्या है, तौहीद। वैसे ही जैसे आदमी कहे वजू अफजल के नमाज, अब समझ गया अब क्या बोलने वाला हूँ, हाँ नमाज अफजल के वजू है, नमाज अफजल है, तुमने पहले नमाज पढ़ेंगे कि वजू करेंगे, वजू शर्त है नमाज के लिए, ईमान शर्त है सारे अमाल के लिए, अगर ईमान नहीं है तो कोई भी अमल कर, तौहीद नहीं है कुछ भी कर, बड़े से बड़ा कारनामा तेरा जाय, लेकिन अशरक ईमान ही नहीं है तो तेरा सारा अमल बर्बाद है। तो कहते हैं कि हमने ईमान सीखा इससे पहले कि हम कुरान सीखते, यानी कुरान की जो तफसीरी उलूम है उसकी तशरीह और उसकी तफसीर, उसकी बारीकियां, उतनी बारीकी में आपको जाने की पहले मरहले में जरूरत नहीं है, पहले मरहले में तौहीद सीखो, उसके बाद उसूल तफसीर, नासिख मनसूख, अमसाल और उसके अलावा कसस और उसके अलावा बहुत सारी और चीज़ें हैं, तो आप मुफरदात और बहुत कुछ है, आप सीखो ना, कौन मना किया आपको भाई, लेकिन आप उसमें जा रहे हो और आपको तौहीद नहीं मालूम, वर्ड टू वर्ड पूरा कुरान हम पढ़ रहे हैं लेकिन हमको अभी तक के ला इलाहा इल्लल्लाह का तर्जमा मालूम नहीं है, अभी तक उसको हमको उसकी कबूलियत की शर्तें मालूम नहीं है, उसके तकाजे हमको मालूम नहीं है, तो आप मतलब पूरा कुरान पढ़ के भी अभी तौहीद सही ढंग से नहीं समझे तो फ़ायदा क्या है। लिहाजा इंसान को चाहिए, आप देखिए वो औरत आई बांदी को लेकर आए साहब, कहा देखिए मोमिना है कि आपने क्या कहा, कुरान पढ़ के सुना, तफसीर आती कि नहीं तुझको, कौन सी तफसीर पढ़ी तो पूछा आपने, नहीं आपने क्या पूछा, अई नल्लाह अल्लाह कहाँ है, एक रिवाज में इशारा किया, एक ने कहा फिर समा, कहा मन अना मैं कौन हूँ, कहा अंत रसूलुल्लाह, एक रिवाज में ऐसा इशारा किया यानी उसके भेजे हुए, तो कहा इतखाफ़ इन्हा मोमिना, हसद कर दो इसको, मोमिना ही है, इन्हें पूछा सूरह फातिहा पढ़ने आती कि नहीं, तजवीद से पढ़ के सुना, तफसीर इसकी क्या है, रहीम और रहमान में फ़र्क क्या है,
हाँ, बा बिस्मिल्लाह में किस एतबार से? इस्तेआनत के लिए, तबर्रुक के लिए, सब ये सब पूछा है। बाद लोग इन तफासिल में पड़ जाते हैं। इजमाली तौर पर कुरान की जो दलील है, जैसे हम तौहीद पढ़ा रहे हैं, किसी को तो क्या दलील कुरान की नहीं देते उसमें। लेकिन बाज आप देखिए इख्वानियों के, तीन चीजें आपको मिलेंगी, फिर से दोहरा रहा हूं, तीन चीजों पर बहुत जोर देंगे। नंबर एक, तफसीर। तफसीर वैसी नहीं जैसी सलफ की होती है, वो भी तफसीर की राय, तफसीर, क्योंकि तफसीर सुनते लोग खुश हो जाते हैं, कुरान सबसे बड़ा क्या, कुरान भागो सीखो, लेकिन तफसीर वो पूरी भी राय होगी। तफसीर के बहाने पूरी हुकूमत की बातें होंगी उसके अंदर, सारे नबियों को कमांडर बना के पेश किया जाएगा उसमें, शरीयत को ली कानून, और इस तरह से इस्लामी माशरे को हुकूमत, और पूरा इसी तरह से, और नबियों की दावत को बातिल हुकूमत के खिलाफ बगावत और प्रोटेस्ट बना के पेश किया जाएगा। तो ये सारी चीजें हैं, ये तफसीर है। तफसीर के जिम्मे में सारे हालात हाजिर आ जाएंगे, वो यही करते हैं। तो एक तो तफसीर, नंबर दो सीरत, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिस्ट्री, पूरी सीरत, फिर जंगे वगैरह सब आएंगे उस पर, सारा लोगों को गरमाने का मौका मिलता है। तीन, अरबी जुबान, क्यों? उलमा से आजाद होने का अच्छा तरीका है, अरबी आती खत्म, उलमा की क्या जरूरत है अब, अरबी आती ना, किताबें पढ़ो छुट्टी, उलमा की मोहताज क्यों? प्रोफेसर साहब काफी हैं, मौलवी साहब की जरूरत नहीं है। मौलाना मोदी जी ने भी कहा था ना कि तफसीर के लिए किसी बहुत बड़े मुफस्सिर की जरूरत नहीं है, किसी बड़े आलिम की जरूरत नहीं है, बल्कि तफसीर के लिए एक आला दर्जे का प्रोफेसर भी काफी है। उनके पास अभी खाली प्रोफेसर ही है, उलमा ही नहीं है, इल्ला माशाल्लाह, तबर्रुक के लिए कोई होगा, लेकिन बहुत कम होगी। क्यों? उलमा की तहकीर की सजा है, उस मकाम और मंजिलत की तहकीर की सजा है कि तुम्हारे पास उलमा ही नहीं, सारे प्रोफेसर ही भर के गए हैं। तो ये याद रखें, कुरान सीखें, कुरानी उलूम को सीखें, उसको दिलो जान से सीखें, तजवीद सीखें, कुरान की कितने उलूम हुए, इब्न कईम ने कितनी सारी किताबें कुरान से मुतालिक लिखी है, तफासिर है, जितने कुरान की खिदमात है सब अहले हदीस, तफसीर की खिदमत, इब्न कसीर कौन है? अहले हदीस, अहले हदीस, इमाम बुखारी हदीस में कौन? अहले हदीस, बल्कि उनकी किताब मिलेगा अहले हदीस का लफ्ज, उनकी किताब में मिलेगा लफ्ज अहले हदीस। इब्न कसीर ने खुद कहा कि जो है यानी कयामत के दिन अपने इमाम के साथ बुलाया जाए, यौम नदउ कुल्ला अनासिन बिइमामिहिम, कहा कि इससे बाज़ उलमा ने कहा है कि इसमें अहले हदीस का शर्फ है कि उनका इमाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इब्न कसीर ने जिक्र किया इस आयत के संबंध में। इमाम बुखारी, उन्होंने अपने उस्ताद अली इब्न मदीनी से रिवायत किया है, क्या? कि वो जो एक जमात जो हक पर रहेगी वो कौन है? अहले हदीस है, हुम अहलुल हदीस, इमाम तिरमिदी ने रिवायत किया उसको। आपको मिलेगा कि खिदमात हैं, इसमें कोई शक नहीं है। सीरत, उसमें भी आप देखिए तारिक अल बिदाया और निहाया, इब्न कसीर, सीरत पर इब्न कसीर, बड़े बड़े उलमा जो खिदमात तफसीर में, बेहतरीन तफसीर इब्न कसीर अहले हदीस, इब्न जरीर तबरी अहले हदीस, शुमार किया है हिदायत की शरह में, गिनाया उनको कि इब्न जरीर तबरी भी अहले हदीस थे। तो बहरहाल तफसीर अपनी जगह है, लेकिन तौहीद का इल्म हासिल करें पहले, अपनी तौहीद इस्लाह के बाद, फिर कुरान और हदीस के सारे उलूम आपके लिए उसका दरवाजा खुला है। मर गया तो तौहीद पर कम से कम जाना चाहिए, ये नहीं मैं तफसीर पढ़ रहा था मैंने तौहीद नहीं सीखा, बोल सकता वहां जाके फरिश्तों को, नहीं, अल्लाह को ही नहीं पहचाना मैंने। इब्न अबिल इज़ अल हनफी रहिमहुल्लाह कहते हैं, बल अइमतु सलफी कुल्लुहुम मुत्तफिकून अला अन्न अव्वल मा युमरु बिल अब्द अश-शहादतान, सारे सलफ का इस पर इत्तेफाक है कि सबसे पहली चीज जिसका एक बंदे को हुक्म दिया जाएगा वो शहादतें है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह। फत्तौहीद अव्वल मा यदखुलु बिही फिल इस्लाम, तौहीद वो पहली चीज है जिसके जरिए आदमी इस्लाम में दाखिल होता है, वो आखिरु मा यखरुजु बिही फिल दुनिया, और आखिरी चीज है जिसके साथ वो दुनिया से जाता है। इस्लाम में तौहीद से अंदर आता है और दुनिया से बाहर जाता है तौहीद के साथ। कमा قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة, जिसका आखिरी कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह हो वो जन्नत में जाएगा। वहुवा अव्वल वाजिबिन व आखिर वाजिबिन,
वो पहला वाजिब है और आखिरी वाजिब है। इस्लाम में आने के लिए पहला मुतालबा बंदे से क्या है? तौहीद के कलमे का इकरार कर। दुनिया से जाना है तो उससे भी क्या लेके जाना है? साथ सबसे अहम चीज, आखिरी चीज, ला इलाहा इल्लल्लाह। फतौहीदु अव्वलुल अम्र व आखिरु, कहते तौहीद पहला हुक्म है और आखिरी हुक्म है, यानी तौहीद अल उलूहिया, यानी कहते हैं तौहीद उलूहियत, क्योंकि तौहीद के तमाम अकसाम में ये सबसे ज्यादा अहम है। क्यों? इसलिए कि इंसानियत इसी में बिगाड़ पैदा होता रहा, अल्लाह की इबादत में शरीक करते रहे। इसीलिए अल्लाह ने कुरान करीम में उमूमी तौर पर तौहीद उलूहियत ही का ज्यादा जिक्र किया है, यानी ताकीदन हुक्म जो दिया है अल्लाह ने वो तौहीद उलूहियत का है, इसलिए कि इसमें बंदे के आमाल का मुतालबा है। तौहीद अस्मा व सिफात और तौहीद रुबूबियत, इसका ताल्लुक मारिफत से है। इसीलिए पहले सलफ जो है तौहीदुल इस्बात वल मारिफत, तौहीदुल मारिफत वल इस्बात इसको कहते थे, और तौहीदुल तलब वल कस्द इसको कहते थे। इसमें बंदे के अमाल आते हैं, तो इसमें शिर्क आम तौर से लोग करके रहे हैं, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका मुतालबा किया। और यही तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह में यही मुतालबा है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं। तो शर अल अकीदतुल्वास्तहाविया में उन्होंने बात कही है। इब्न रजब रहिमुल्लाह फरमाते हैं अपनी किताब शर्ह कलिमतिल इखलास में, कहते हैं इख्वानी, मेरे भाइयों, इज्तहिदुल यौमा फी तहकीकित तौहीद, आज दिन तुम्हारे पास वक्त है, आज तुम मेहनत कर लो, किस चीज की कोशिश करो? फी तहकीकित तौहीद, तौहीद के पुख्ता करने की, तौहीद के अहतमाम की, तौहीद के तकाजों को पूरा करने की, इसका अहतमाम करो, इसकी कोशिश करो। फइन्नहु ला युसिरु इलल्लाहि सिवा, इसलिए कि अल्लाह तक तौहीद के सिवा कोई चीज नहीं पहुंचाती, अल्लाह से जोड़ने वाली चीज, अल्लाह तक पहुंचाने वाली चीज सिवाय तौहीद के और कुछ नहीं। वहरिसु अलल क़ियामि बिहुकूकिही, और तौहीद के हकूक का अदा करना, इसकी हिर्स करो, या अल्लाह के हकूक की अदायगी की हिर्स करो। फइन्नहु ला युंजी मिन अदाबिल्लाहि इल्ला इय्याह, इसलिए कि तौहीद के सिवा कोई चीज नहीं है जो अल्लाह के अजाब से नजात दिलाए। तौहीद का तमाम करो। तो ये बात इब्न रजब रहिमुल्लाह ने कही है। तो पांचवी चीज ये है कि हम अपने बच्चों को तौहीद सिखाएं, बीवी का जायजा लें, पूछें कि तौहीद आती है कि नहीं आती है। आती होगी, पूछा पूछा कभी कभी पूछ के देखो तौहीद की कितनी किस्में हैं, पूछो बीवी से, बच्चों से पूछिए, नहीं मालूम है तो क्या कर रहे हैं हम लोग? जरूरत इस बात की कि हम इस बात बारे में फिक्रमंद हों। माँ बाप से पूछिए, माँ बाप को मालूम है कि ला इलाहा इल्लल्लाह का तर्जमा क्या है, बाज़ औक़ात ये भी नहीं कर पाते। तो ये जरूरी है कि हम तौहीद का एहतमाम करें, बकिया चीजें बाद में है, रफ़ुल यदैन उसके बाद है। हाथ कहाँ? बाज़ औक़ात रावी तक के बारे में मालूम रहता है, फुला रावी मुअम्मल के बारे में क्या तहकीक है, और फुला रावी अब्दुर्रहमान इब्ने वासित अलकूवी, हाँ अबू शैबा, उसके बारे में क्या है, पूरा PhD करेगा उसके ऊपर, तौहीद के बारे में नहीं मालूम। ये चीज मुनासिब नहीं है, तौहीद सबसे मुकद्दम है, बाकी चीजें अपनी जगह अहम हैं लेकिन तौहीद सबसे ज्यादा अहम है। किसी आदमी को अगर मौका, अगर उसको ऑप्शन दिया जाए हाथ काटना कि सर काटना, तेरा क्या, कौन सा आदमी बोल गया हाँ मुझको बहुत काम है, कहेगा आदमी सर कटवाएगा नहीं, सर कटेगा मतलब गया। हाथ कट के भी जिंदा रह सकता है, पांव कट के भी जिंदा रह सकता है, दोनों हाथ दोनों पांव के बगैर भी लोग हैं, लेकिन सर कट गया तो क्या करेगा, हाथ पांव लेके गया हो। तो तौहीद का मकाम दीन में ऐसा है कि बगैर तौहीद के दीन का वजूद ही खत्म हो जाता है। इसका एहतमाम खास तौर से अपने घरों में, अपनी जिंदगी में करना चाहिए। नंबर छह, सलफ का के मनहज में से कौन सी चीज नहीं, या सलफ के मनहज के खिलाफ, वो क्या है? रसूल की ताजीम में गुलू, रसूल की ताजीम में गुलू, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम को बंदगी से बढ़ाकर रुबूबियत या उलूहियत में दाखिल करते थे।
आपकी तारीफ ऐसे करना कि आपको अल्लाह के बराबर बना देना। शेख मोहम्मद इब्न उमर बाज़मुल हफ़िज़हुल्लाह कहते हैं, लैस मिन मनहजि सलफ अलगुलू फिर रसूल व मुसावातुहू बिल्लाह तआला। रसूल के मामले में गुलू करना और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में गुलू करना और आपको अल्लाह के बराबर कर देना सलफ का मनहज नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में गुलू करना, बढ़ा चढ़ा के आपकी ऐसी तारीफ कर देना कि आप गोया बंदगी से ही बाहर कोई फरिश्ता हो जाए या अल्लाह की रुबूबियत और उलूहियत में शामिल हो जाए। जैसे वही जो अर्श पे था मुस्तवी खुदा होकर उतर पड़ा है मदीने में मुस्तफा होकर। ये क्या है? शिर्क है, कुफ्र है कि अल्लाह ही बना दिया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि अल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रूप धार कर दुनिया में आया। ये कौन सा अकीदा है? ये कुफरिया अकीदा है। ये यानी ये हमारा अकीदा नहीं, मुशरिकीन का अकीदा है। तो रसूल के मामले में गुलू करना, अल्लामा मुनावी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, अलगुलू तजावुजुल हद। गुलू क्या है? हद से तजावुज करना, हद पार कर जाना। गुलू हद पार करने को कहते हैं। التوقيف على مهمات التعاريف में उन्होंने बात कही। गुलू यहूद नसारा का तरीका है, मुसलमानों का नहीं। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, या अहल किताब ला तगलु फी दीनकुम गैर الحق ولا تتبعوا اهواء قوم قد ضلوا من قبل واضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل। सूरह المائدہ में अल्लाह ने फरमाया, ए अहले किताब, अपने दीन में नाहक गुलू मत करो, अपने दीन में नाहक गुलू मत करो और उन लोगों की ख्वाहिशात की पैरवी मत करो जो तुमसे पहले गुमराह हो गए। वो अदल्लु कथीरन, और उन्होंने कईयों को गुमराह कर दिया। वो अदल्लु अन सवाई सबील, और सिराते मुस्तकीम से सीधे रास्ते से भटक गए। मालूम है कि गुलू का नतीजा सिराते मुस्तकीम से इन्हराफ और भटकना है। एक आदमी जब गुलू उसकी जिंदगी में आता है तो वो सिरात मुस्तकीम से भटक जाता है। अहले किताब ने गुलू किया कैसे? इमाम अल-कुर्तुबी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, कौलुहु तआला قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق। अल्लाह ने फरमाया, अहले किताब, अपने दीन में ना गुलू मत करो। أي لا تفرطوا كما أفرطت اليهود والنصارى في عيسى। कहा कि वैसे हदें पार मत करो जैसे ईसा अलैहि सलाम के बारे में यहूद और नसारा ने की। गुलूल यहूदी कौलहुम फी ईसा लैस वला दरिशदतिन। ईसा अलैहि सलाम के बारे में यहूद का हदें पार करना ये है कि उन्होंने ईसा अलैहि सलाम के बारे में कहा कि ये नाजायज औलाद है, ये जिना से पैदा होने वाली औलाद है। और वगुलूल नसारा कौलहुम इन्नहु इलाह। और नसारा का गुलू क्या है? कि उन्होंने कहा कि ईसा अलैहि सलाम माबूद हैं। वल गुलू मुजावजतुल हद, कहते हैं कि गुलू हदें फलांग जाने को कहते हैं। तो इससे मालूम हुआ कि गुलू दोनों तरफ से होता है, इफराद और तफरीद, गुलू दोनों एतबार से होता है, हद बढ़ा देना, हद घटा देना। ईसा अलैहि सलाम अल्लाह के बंदे हैं और हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अल्लाह के बंदे हैं और रसूल। बंदे हैं रब नहीं, बंदे हैं माबूद नहीं, रसूल हैं आम इंसान नहीं। नसारा ने क्या किया? बंदे से बड़ा के माबूद बना दिया। और यहूद ने क्या किया? रसूल क्या आम इंसान से भी घटाकर जिना से पैदा होने वाली औलाद, और बिल्कुल नऊज़ बिल्लाह उनकी शान में बहुत सारी गुस्ताखी की, उनको जादूगर भी करार दिया। आज भी यहूद उनको जादूगर मानते हैं, आज भी उनकी इंसाइक्लोपीडिया जो ज्यूश इंसाइक्लोपीडिया, आज भी उनको जादूगर मानते हैं लोग। तो उन्होंने बंदगी की हद से बढ़ा दिया, माबूद बना दिया। इन्होंने रसूल की हद से गिरा कर उनको बिल्कुल ही यानी ऐबदार इंसान बना दिया। तो ये दोनों गुलू हैं, मत करो, हद से बढ़ाओ भी नहीं, हद से घटाओ भी नहीं। इसीलिए अत्तहियात जब हम पढ़ते हैं तो क्या बोलते हैं उसमें? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन
عبده ورسوله، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں. رسالت کے اقرار سے پہلے بندگی کا اقرار ہے کہ اللہ کے بندے ہیں، وہ رب نہیں ہے، معبود نہیں ہے، بلکہ اللہ کے بندے ہیں اور اللہ کے رسول ہیں. عام انسان بھی نہیں ہے بلکہ اللہ کے رسول ہیں، قابل احترام ہیں. اللہ نے اپنی وحی آپ پر نازل کی اور آپ کا کلام خود قانون ہے، آپ کا عمل قابل اتباع ہے، آپ کا مقام عام انسانوں سے بڑھ کر ہے. تو یہ جو چیز ہے، اتنا مقام بڑا ہوا ہے کہ اگر آپ کی موجودگی میں کوئی زور سے بات کر دے، اونچی آواز میں بات کریں، اس کے سارے انتہ بتا اس کے سارے اعمال پر بات ہو سکتے ہیں. عام آدمی ایسا نہیں ہوتا ہے، اور اللہ نے عام لوگوں کی طرح رسول کو ٹریٹ کرنے سے منع بھی کیا کہ جیسے ایک دوسرے کو پکارتے ہو رسول کو ایسا مت پکارو، آپس میں ایک دوسرے کو آوازیں دیتے ہو رسول کو ایسی آواز مت دو. تو ایسے کئی معاملات ہیں جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عام انسانوں سے بڑھ کے ہیں. آپ کا مقام، آپ عام انسان نہیں، آپ سید ولد آدم ہیں. یہ مقام کسی اور کو نہیں، آپ سردار ہیں، آپ عام آدمی نہیں، انسان آپ ہیں. لوازمات بشریت کے آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، لیکن آپ سب سے بہتر انسان ہیں، یہ بات یاد رکھنا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلو سے منع کیا، آپ نے فرمایا ایاکم والغلو فی الدین، خبردار دین میں غلو کرنے سے بچو. فَإِنَّهُ أَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ الْغُلُو فِي الدِّينِ، اس لیے کہ تم سے پہلے جتنے لوگ تھے انہیں غلو ہی نے، دین میں غلو کرنے نے ہلاک کر دیا. دین غلو عقیدے میں بھی ہوتا ہے، غلو اعمال میں بھی ہوتا ہے. اگر ایک آدمی مثلا وضو کرنا ہے، تین مرتبہ اس کو چہرہ دھونا ہے، دھوتا ہی جا رہا ہے، دھوتا ہی جا رہا ہے، پانچ چھ سات، یہ کیا ہے؟ حد پار کر دی، یہ غلو ہے، ٹھیک نہیں ہے. کبھی نہیں، اچھے سے وضو کر رہا ہوں میں، ایک دم اچھے سے، یہ کیا ہے؟ یہ اچھے سے نہیں ہے، برا وضو ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا، فقط اساء وتعدى وظلم، اس نے حد پار کر دی، اس نے برائی کی، اس نے برا کام کیا، اس نے ظلم کیا. کس نے؟ جس نے تین سے زیادہ اعضا کو دھویا، تین سے زیادہ مرتبہ اعضا کو دھویا. تو غلو اعمال میں بھی ہو سکتا ہے، تعریف میں بھی ہو سکتا ہے، اقوال میں ہو سکتا ہے، اعتقاد میں ہو سکتا ہے. کسی کی تعظیم دل میں کیا ہے؟ حد سے زیادہ ہے، اس کو اللہ کے برابر بنا دیا، تو یہ کیا ہے؟ اس کے بارے میں غلو ہے. اعتقاد میں کسی کی تعریف میں اتنی تعریف کر دی کہ اس کو اللہ کے برابر کر دیا، غلو ہے. غلو افعال میں بھی ہو سکتا ہے کہ اس کے احترام میں جھک جا رہا ہے ایک دم، تو جھکنا کیا ہے؟ اسلام میں نہیں، یہ غلو ہے. کسی کا احترام کرنا اپنی جگہ ہے، لیکن اس کو جھکنا، جیسا حیدرآباد وغیرہ میں ہمارے کیا کرتے ہیں، آداب عرض ہے. اچھا وہ بھی کیا ہے؟ پوری فوج کو سلام کرنا ہے، ایک کو نہیں. اسلام کا طریقہ کیا ہے؟ ایک آدمی کمرے میں آیا، وہ سلام کرے، اس کا سلام السلام علیکم، جمع کا صیغہ ہے تو کم سے کم اتنا بھی سمجھنا چاہیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سب کو سلام کیا. نہیں، سسر کو، ساس کو، دیور کو، فلاں، ایک ایک کو، اور وہ بھی کون سا؟ نوابی سلام، حداور سے. یہ غلو ہے، اسلام میں نہیں، یہ جھک کے سلام کرنا نہیں. اور اسی طرح سے فردن فردن سلام، یہ اسلام میں نہیں ہے، بدعت ہے. اس طرح سے ایک ایک آدمی کو سلام کرنا، ایسا نہیں. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ غلو ہیں، دین میں غلو کرنا، خاص طور سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں تعریف کے ایسے کلمات کہنا کہ آپ سے بندگی کو چھین لے، گویا کہ وہ آپ سے بندگی کو چھین رہا ہے، کہ آپ کو رب بنا رہا ہے، رب معبود بنا رہا ہے. تو یہ ساری چیزیں کیا ہے؟ غلو ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا ایوہ الناس علیکم بتقواکم، اے لوگو تقوا کی راہ اختیار کرو، اپنے آپ کو بچاؤ گمراہی سے. علیکم بتقواکم، اپنے لیے حفاظت کا انتظام کرو، تقوا شعار بنو، پرہیزگار بنو، بچو برائیوں سے. کون سی برائی؟ آگے بیان ہو گئی ہے. وَلَا يَسْتَهْوِيَنَّكُمُ الشَّيْطَانُ، کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان تمہیں کنفیوز کر دے، کہیں شیطان تمہیں حیران و پریشان کر دے. انا محمد ابن عبد اللہ عبد اللہ و رسول، میں محمد ابن عبداللہ ہوں، اللہ کا بندہ اور اس کا رسول.
میں اللہ کا بندہ ہوں اور اس کا رسول ہوں. واللہ ما احب ان ترفعونی فوق منزلتی التي انزلني الله عز وجل. اللہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میں ہرگز بھی اس بات کو پسند نہیں کرتا ہوں کہ اللہ نے جو مقام مجھ کو دیا ہے تم اس مقام و منزلت سے مجھ کو اور بڑھا دو, مجھے پسند نہیں ہے. قسم کھا کے کہہ رہے ہیں, قسم کھا کے کہہ رہے مجھے پسند نہیں ہے. پھر بھی آدمی کرے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ آدمی پسند آئے گا؟ ایسا کام کرے جو رسول کو پسند نہیں تو آدمی بھی پسند نہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو مقام ہے اس سے اوپر کوئی بڑھا دے میں پسند نہیں کرتا. پھر کون سا مقام ہے بتا دیا نا پہلے, کیا کہا؟ انا محمد ابن عبداللہ, میں محمد ابن عبداللہ ہوں. یہ ہوا تعارف, عبداللہ و رسولہ, یہ ہوا مقام. آپ نے مقام بتا دیا, میرا مقام کیا ہے؟ میں اللہ کا بندہ ہوں, میں اللہ کا رسول ہوں, یہ میرا مقام ہے, یہ اللہ نے مجھ کو مقام دیا ہے. یا ایوہ الرسول, اللہ نے رسالت کا مقام دیا. یا ایوہ النبی, اللہ نے نبوت کا مقام دیا. رسالت نبوت سے اعلیٰ مقام ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے عبودیت کا مقام دیا, یہ بھی شرف ہے. سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى. پاک ہے وہ اللہ, پاک ہے وہ اللہ جو رات و رات اپنے بندے کو لے گیا, اپنے بندے کو لے گیا مسجد حرام سے مسجد اقصی تک. معراج کا حیرت انگیز سفر, عجیب و غریب سفر. اللہ نے اپنی پاکی بیان کی اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بندگی بیان کی. اللہ کی پاکی کے ساتھ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بندگی کو بیان کیا. خصوصیت اللہ کی ہے, یہ اللہ کا کمال ہے, اللہ نے ایسا کیا ہے. پاک ہے وہ ذات جو اپنے بندے کو لے گیا. تو رسول کے لیے بندگی کا لفظ استعمال کیا ہے اور اپنے لیے اللہ نے پاکیزگی کا ذکر کیا ہے. تو رسول کو بڑھا کے اللہ کے برابر کر دیں, جاہل ہے, یہ ناکام ہے, اس کا عقیدہ خراب ہے. تو اس حدیث میں آپ نے بتایا کہ میرا جو مقام اللہ نے مجھ کو دیا اس سے اوپر مت کرو, اس سے بڑھاؤ مت مجھ کو. تو یہ حدیث امام احمد نے روایت کی اور حدیث صحیح ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں, ان رجلا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ما شاء اللہ وشئت, ایک آدمی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جو اللہ چاہے آپ چاہے. کیا کہا؟ جو اللہ چاہے آپ چاہے. آپ نے کہا, فقال له النبی صلی اللہ علیہ وسلم اجعلتنی والله عدلا, مجھ کو اللہ کے برابر کرتا ہے تو مجھ کو اللہ کے برابر کر دیتا ہے. بل ما شاء اللہ وحدہ, بلکہ بات یہ ہے کہ جو اکیلا اللہ چاہے گا وہی ہوگا. مشیت اللہ کی چلتی ہے, کائنات میں مشیت اللہ کی چلتی ہے. رسول کی مشیت اللہ کی مشیت کے تابع ہے. انک لا تہدی من احببت ولکن اللہ یہدی من یشاء, اے نبی آپ جس سے محبت کرو اس کو ہدایت مل جائے, ایسا نہیں ہوتا, بلکہ اللہ جس کو چاہے ہدایت دیتا ہے. نبی کی چاہت ہے ابو طالب کو ہدایت ملے, لیکن اس کے باوجود ابو طالب کی چاہت نہیں ہے کہ دی ہدایت ملے. نبی کی چاہت ہے ابو طالب کو ہدایت ملے, ابو طالب کی چاہت نہیں ہے کہ مجھ کو اسلام چاہیے. تو وہاں چاہت نہیں ہے تو ہدایت بھی نہیں ہے. وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَنْ أَنَابَ, اللہ تعالیٰ اس کو ہدایت دیتا ہے جو اللہ کی طرف پلٹتا ہے, ہدایت کا طالب ہوتا ہے. وَالَّذِينَ اهْتَدَوْا زَادَهُمْ هُدًى, تو ہدایت اللہ کی طرف سے اس کو ملتی ہے جو اللہ کی طرف ہدایت کے لیے کچھ قدم بڑھاتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو اور ہدایت دیتا ہے. لیکن وہاں نام ابو طالب ہے, لقب ابو طالب ہے, لیکن طلب نہیں ہے. تو نبی کی طلب کے باوجود بھی ہدایت نہیں ملی. کیوں؟ کیونکہ اللہ کا قاعدہ ہے کہ طلب نہیں ہے تو ہدایت نہیں دیں گے. تو اللہ نے اللہ کی چاہت ہے ہدایت نہیں, اور رسول کی چاہت ہے ہدایت چاہیے. لیکن کس کی چاہت غالب ہے ہمیشہ؟ اللہ کی مشیت کائنات میں چلتی ہے, تو کسی اور کی نہیں. جو اللہ چاہتا ہے کرتا ہے. فعال لما یرید, اللہ کے افعال اللہ کے ارادے کے تابع ہوتے ہیں. اللہ جو ارادہ کرتا ہے کر گزرتا ہے. تو اللہ کا ارادہ ہوتا ہے تب چیزیں ہوتی ہیں. اللہ کے افعال اللہ کے ارادے کے تابع ہوتے ہیں. تو اس حدیث میں بتایا کہ آپ نے کہا مجھے اللہ کے برابر کرتا ہے, یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بس اس طرح جو اللہ چاہے آپ چاہیں. نہیں, اکیلا اللہ,
نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی پوری زندگی اس بات کا اہتمام کرتے رہے۔ معاذ بن جبل شام سے لوٹے، سجدہ کیا، کہا یہ کیا معاذ؟ کہا اللہ کے رسول، میں نے دیکھا وہاں پہ جا کے لوگ بڑے بڑوں کو اپنے سجدہ کرتے ہیں تعظیم کے طور پر، میں نے چاہا کہ آپ کو بھی ہم لوگ کریں گے۔ نہیں، لا تفعلوا، ایسا مت کرو، اگر میں حکم دیتا کہ کوئی بندہ بندے کو سجدہ کرے تو عورت کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے، تو لیکن اللہ کے سوا کسی کو سجدہ نہیں ہے۔ لا تفعلوا، منع کر دے، مت کرو ایسا۔ تو اس حدیث سے بات معلوم ہوئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو پسند نہیں کرتے تھے کہ آپ کو اللہ کے برابر کیا جائے، یہ آپ کو اپنی عبودیت سے بڑھانا ہے، ربوبیت یا الوہیت کا مقام دینا ہے، جو کہ اللہ کو پسند نہیں ہے۔ نمبر سات، جو چیز سلف کے منہج میں نہیں، بدعات میں وقوع، بدعات میں پڑھنا، بدعات گھڑنا یا بدعات میں پڑھنا، دونوں چیزیں یاد رکھیے، یا تو بدعات گھڑنا، یا کسی نے گڑا کھودا بدعات کا، دوسرا کیا ہے، اس میں گڑے میں آ کے پڑا، تو یہ دونوں چیزیں نہیں، دونوں سے بچنا، یہ سلف کا منہج ہے۔ لیکن بدعات گھڑنا اور بدعات میں پڑھنا یہ کس کا منہج ہے؟ اس سلف کے علاوہ منحرفین کا منہج ہے، یہ سلف کے منہج میں سے نہیں کہ اپنے دین میں کچھ نیا نکالا جائے۔ شیخ محمد بن عمر کہتے ہیں، لیس من منہج السلف الابتداع والاختراع، یہ چیز سلف کے منہج میں سے نہیں ہے کہ دین میں بدعتیں اور نئی نئی چیزیں ایجاد کی جائیں۔ وشعارهم اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم وعليكم بالامر العتيق، دین میں بدعتیں گھڑنا اور نئی نئی چیزیں نکالنا سلف کا منہج نہیں، سلف کا شعار تو یہ ہے، سلف کا شعار تو یہ ہے، کیا ہے؟ اتباع کرو، بدعتیں نہ گھڑو، تمہارے لیے کفایت کر دی گئی ہے، اور تم پرانے طریقے ہی پر قائم رہو۔ کس طریقے پر قائم کرو؟ اپنے آپ کو ماڈرن، دین میں تھوڑا نیا ہونا چاہیے، نئے زمانے کے ساتھ ہم کو چلنا چاہیے۔ پڑھے لکھے ہوتے ہیں جن کو دین میں انگوٹھا لگانا بھی نہیں آتا ہے، وہ یہ تجدید کی بات کرتے ہیں، وہ اپنی تجدید تو نہیں کرتے، وہ دین کی تجدید کرنا شروع کر دیتے ہیں، دین میں نیا کچھ نہیں نکال سکتے ہیں۔ کہ عورتیں بھی جمعہ پڑھانا شروع کر دیں، عید کا خود عورت دے تو کتنا اچھا سیکولر ہو جائے گا سب، سارے اعتراضات ختم۔ نہیں، دین میں اپنی طرف سے کچھ نیا نکال سکتے، جو دین چلا آ رہا ہے وہی اولڈ، وہی ہم کو چلے گا، بولے وہ تو اولڈ ماڈل ہے، ہاں، اس لیے کہ یہ فائنل ماڈل ہے، اس میں اپڈیٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ نئی چیزیں اس میں، انسان کی چیزوں میں اپڈیٹ کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، چاہے سافٹ ویئر ہو، ہارڈ ویئر ہو، اس میں اپڈیٹ کرنا پڑتا ہے، اللہ کے دین کو اس میں مزید اور اس میں اضافہ کر کے بہتر بنانے کی ضرورت نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے دین کو تمہارے لیے کامل کر دیا۔ کامل کو آپ اور کیسا اچھا بنائیں گے؟ ناقص کو بہتر بنایا جا سکتا ہے کہ کچھ کمی اس میں ہے، جو کامل ہے اس کو آپ بہتر کیسا بنا سکتے؟ اس کو بہتر بنانے کی کوشش کیا ہوتی ہے؟ اس کو خراب کرنا۔ موٹی مثال ہے، آپ چائے پیتے، آپ شربت پیتے، آپ کو اتنی شکر لگتی ہے، کسی نے کم ڈال دیا آپ کو، آپ بولے شکر تھوڑی کم ہو گئی، کم ہو گئی، آپ کو شکر زیادہ لگتی ہے کیا؟ ہاں تھوڑی کم ہے، ٹھیک، مٹھی بھر کے لا کے ڈال دیا، پیو۔ اب وہ جو شربت ہے، یہ وہ جو چائے ہے، اب وہ پیے گا تو طے کر دے گا، کیوں؟ اتنی شکر اس کے اندر۔ بولے آپ ہی تو بولے شکر کم ہے، بولے کم ہے لیکن اتنی زیادہ، بولے تو کم بولے تو بھی چلاتے، زیادہ ڈالے تو بھی چلاتے، کر بولے اس کی برابر اتنی ہونا چاہیے، چائے میں برابر سمجھ میں آتا، نہ کم نہ زیادہ، کتنے چمچ شکر ہونا چاہیے، برابر سمجھ میں آتا۔ دین میں زیادہ اچھا ہوتا نا، ہر چیز کا زیادہ اچھا ہوتا، زیادہ کرے تو کیا غلط ہے؟ قرآن پڑھے تو کیا غلط ہے؟ فاتحہ تو دے رہے ہیں، اذان میں فاتحہ دیے تو نہیں چلتا۔ اب سوچئے، ایک آدمی بدعت کے بارے میں عقلی دلیل بیان کرتا ہے کہ ایک آدمی یہ کرے تو کیا غلط ہے، اللہ ہی کو تو نام لے رہا ہے، اللہ ہو اللہ ہو اگر بول رہا ہے تو اللہ کو تو نام لے رہا ہے، ٹھیک ہے، اگر اسے کہیں اذان دے رہے نا، اذان میں آخری کلمہ کیا ہے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر، اور آخر میں کیا ہے؟
ला इलाहा इल्लल्लाह तो ज्यादा अच्छा होता है। मुझको लग रहा है कि कलीमा अधूरा है, ये क्या करना चाहिए इसके आखिर में, मोहम्मद रसूल क्या कर रहे हैं, अजाना कहीं भी नहीं होती इसकी अजान, इसीलिए तो बोल रहा हूँ अपने यहाँ होना चाहिए। कोई मानेगा इसको, कट्टर से कट्टर बिदाती भी थोड़ा ठिठरेगा, कुछ अलग लग रहा है, कुछ तो अलग लग रहा है। कोई मौलवी कभी मिंबर पर खड़े होकर अगर बोला बहुत मार खाएगा, क्यों ये कौन सी अजान लाया था, क्यों ये ज्यादा क्यों अच्छा नहीं है। ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ देखो नबी का दुश्मन ही आप करो ऐसा, देखो किसी बिदाती को बोला तू नबी का दुश्मन दिखता है क्यों, नबी का नाम लेने से मना कर रहा अजान में। नहीं भाई अजान में आखिरी ला इलाहा इल्लल्लाह पर ये रुकना है, फिर नहीं मोहम्मद रसूल में गलत क्या है, गलत कुछ भी नहीं है, बिदत हसना है, इसमें गलत क्या है। अगर तेरा फातिहा बिदत हसना है कुरान की वजह से, तो ये तो मोहम्मद का नाम है, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान नाजिल हुआ है, अब तो ताजीम रसूल भूल गया, मोहब्बत रसूल भूल गया, जलसे जुलूस में जाता तो नारे लगाता, तो ये क्या है, अजान में नाम आ रहा हमारे नबी का, क्यों नहीं क्यों नहीं। और हम एक आदमी अजान नहीं देंगे, तू और मैं मिलके दोनों एक साथ अजान देंगे, ये नई बिदात, बोले ये कहां से लाया था, बोले ये भी नई बिदात है, दो टू इन वन एक साथ दो बिदात हम शुरू करेंगे, मानेगा उसको, ऐसा नहीं होता भाई। क्यों नहीं होता, इसलिए कि समाज में नहीं, समाज तेरे नजदीक दलील है, तेरा सड़ा हुआ समाज दलील है, इसमें नहीं होता का मतलब गलत है। नबवी समाज तेरे लिए दलील नहीं, मदीने का समाज तेरे लिए दलील नहीं, कि वहां नहीं होता था, हम दलील क्या दे रहे हैं भाई, उस समाज में नहीं होता था इसलिए मत करो। ये क्या बोल रहा है, अपने इलाके में कहीं भी नहीं होता ऐसा, पूरे मुल्क में मैं घुमा कहीं भी नहीं होता, कहां से लाया नया। तो तू लोगों को देख कर, अपने माशरे को देख कर, तो एक सुन्नत का इनकार करता है, और तू बिदात के बारे में नबुवी माशरे से दलील पकड़ के उसका इनकार क्यों नहीं करता। वैलुल मुतफिफीन, ये क्या है, दो पैमाने, इसके लिए अलग पैमाना है, उसके लिए अलग पैमाना है। तो सलफ का तरीका क्या था, सलफ का तरीका था वालेकुम बिल अम्र अतीक, हत्ता के सहाबा अपने से पिछले सहाबा का जो तरीका है वो देखते हम उस पर चलेंगे, खुलफा राशिदीन जो करके गए हम उसी को फॉलो करेंगे। उमर इब्न खत्ताब रदियल्लाहु अन्हु ने कहा मेरे दोनों साहिब साहिबे जिस रास्ते पर गए मैं उसी पे चलूंगा, नया कुछ नहीं। यानी सहाबा में भी था, अपने से पहले जो गए हैं उनके पीछे हम चलेंगे, नया कुछ नहीं। तो ये मिजाज हमारा होना चाहिए, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत हमारे लिए काफी है। दीन में बिदातें घड़ना और नई नई चीजें निकालना सलफ का मनहज नहीं। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं बिदात क्या है, कहते अन अल बिदअता फिद्दीन هي ما لم يشرعه الله ورسوله وهو ما لم يأمر به أمر إيجاب ولا استحباب। फतावा इब्न तैमिया में बात मौजूद है कि बिदात दीन में बिदात यह है, हर वो चीज है जिसे अल्लाह या उसके रसूल ने मशरू नहीं किया, न अल्लाह ने उसको शरीयत बताया न रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको शरीयत बताया। वहु मा लम यामुर बिही, जिसका अल्लाह ने हुक्म ही नहीं दिया, ना लाजमी तौर पर न तरगीब तौर पर, न वजूबी हुक्म है न इस्तेहबाबी हुक्म है, जिसके करने को कहा ही नहीं, ऐसा काम क्या है, बिदात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अजीब बात यह है कि इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह से बाज़ लोगों ने 12 रबीउल अव्वल का जो है सबूत पेश करने की कोशिश की है, उन्होंने क्या कहा, कहा कि उसकी मोहब्बत में उसको सवाब मिलेगा। कहा कि देखो इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह भी उसको बुरा नहीं बोल रहे हैं, या बाज़ लोगों ने इतराज़ किया कि ऐसा बोल दी है, हालांकि इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह बहुत गहरे इल्म वाले थे। हम किसी भी आलिम को खता से मासूम नहीं मानते हैं, लेकिन जबरदस्ती खता साबित करना भी बेवकूफ़ी है और जुल्म है। इब्न तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने बताया कि जो आदमी 12 रबीउल अव्वल को या जो भी तारीख जिसको यानी मीलाद मनाता है, ऐसा आदमी रसूल की महब्बत की बुनियाद पर ऐसा करता है, उसी महब्बत का सवाब मिलेगा न कि बिदात का। अब उन्होंने इसे ले लिया कि उसको सवाब मिलेगा, उन्हें बाकी सब छोड़ दिया। जो आदमी जिसके जहन में एक बच्चे को किसी ने टीचर ने पूछा दो और दो कितने होते हैं, बहुत भूख लगी थी बच्चे को तो क्या बोला, चार रोटियां। टीचर ने क्या पूछा, दो और दो कितने, तो जब भूख लगी है तो रोटियां ही सब चीजों में, गिनती में भी रोटियां दिखाई दे रही हैं, तो क्या कहा, चार रोटियां। तो यही मामला है,
कि जब उसको करना ही है, दलील लेना ही है उनकी बात से, तो उससे बस क्या लिया, सवाब मिलेगा उसको, उतना ही ले लिया, हालांकि उन्होंने बात कही कि मोहब्बत पर सवाब मिलेगा। एक आदमी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, ये एक मुस्तकिल अमल है। इस मोहब्बत की बुनियाद पर वो कोई बिदात करता है तो ये एक मुस्तकिल अमल है, इसका सवाब तो मिलेगा क्योंकि अल्लाह किसी नेकी को जाया नहीं करता, लेकिन उसका सवाब उसको मिलेगा नहीं। मसलन कोई आदमी है, किसी गरीब को देखा उसने, बहुत तरस आया उसके ऊपर, जैसे वही हदीस है कुत्ते को देखा, मिसाल के तौर पर एक आदमी ने उस हदीस को पढ़ा कि एक औरत ने जो है कुत्ते को पानी पिलाया तो उसकी मगफिरत हुई। अभी भी गली की जितने कुत्ते उनको देखा उसने, कहा कि मैं पानी भी पिलाऊंगा और खाना भी खिलाऊंगा, लेकिन क्या किया उसने, बहुत तरस खाया, बेचारे कुत्ते भूखते रहते रात भर और जो है परेशान भूखे फिरते रहते हैं, तो मैं इनके लिए कुछ करूंगा, ये जज्बा अच्छा। लेकिन उसने क्या किया, उसने गया किसी दुकान में, ताला तोड़ के चोरी किया, उसमें से खाने की चीजें सारे कुत्तों को बिल्लियों को भी खिला दिया, न रहे कुत्ता न रहे बिल्ली, सबको खिला था, सबको खिला दिया। अब उस हदीस से दलील पकड़ सकता है या वो कह सकता है इरहमु मन फिल अर्द यरहमुकुम मन फिस समा, इस हदीस से इस्तदलाल कर सकता है। अच्छा, अब उसका एक अमल तो ठीक है, मखलूक पर रहम करना ठीक है, इस हदीस की हद वहां तक है, रहम करने तक, रहम करके चोरी करने तक उसकी जो है चादर वसी नहीं होती है। अब उसने क्या किया, रहम तो किया लेकिन रहम के साथ साथ चोरी भी किया रहम करने के लिए, तो उसको उसका आजाद होगा, उसकी सजा मिलेगी। चोरी हाथ भी कट सकता है अगर ज्यादा पैसे का हो तो, बहुत ज्यादा ही चोरी कर लिया अगर तो उसके हाथ भी कट सकता है, लेकिन उसका रहम करना इन्हें की है। तो इब्न तैमिया ने तो ये बताया कि कोई आदमी अगर रसूल की मोहब्बत में अगर मीलाद का एहतमाम करता है, मीलाद पे सवाब नहीं मिलेगा क्योंकि वो साबित नहीं, हाँ मोहब्बत पे सवाब मिलेगा, जो आदमी रसूल से मोहब्बत करता है मोहब्बत को अल्लाह जाहिर कर देगा, वो नेकी है। तो ये देखिए कितना तफक्को उनका गहरा है, ये है कि अल्लाह ताला एक चीज की वजह से दूसरी चीज जाया करता है नहीं। तो उनसे भी लोगों ने मीलाद को साबित किया, ये भी याद रखे। और बाज लोगों ने फेटे वाला जो है उसने इसी बुनियाद पर उनके बारे में बदजुबानी भी की है, तो बेवकूफी है। आदमी को जब नहीं समझता है तो चुप रहे, वो आदमी अगर नहीं समझता है तो आदमी चुप रहे, उसमें भलाई है उसकी, फिर भी आदमी बोले अपने आप को अकलमंद साबित करने के लिए, तो ऐसा आदमी जिसे बाज सलफ ने कहा कि आदमी की औकात उसकी जुबान के नीचे छुपी होती है, आदमी जो उसके जो औकात है उसकी जुबान, जैसे आदमी यानी चुपचाप रहे तो वो भी, अगर एक आदमी बेचारा कुछ भी नहीं आता है, गांव देहात से पकड़ के लाया बेटा यहाँ पे जॉब करता है, लाया बाप कुछ भी नहीं आता, अंगूठा कहाँ लगाना भी नहीं मालूम, बोला अबू जुबा पहनो, ये देखो कुतरा पहनो आप, अब फार्म में जाके बैठा है तो बाजू बैठने वाले उनको बड़े शायद दिखाई दे रहे, जैसे आदमी बात करे मालूम पता, अच्छा कुछ भी नहीं मालूम इनको, कुछ भी मालूम नहीं, क्यों, जब आदमी बोलता है मालूम पड़ता है क्या है। तो इसी तरह से बाज लोग जो है अहले बिदात में से अहले हक के खिलाफ जुबान खोलते हैं, मालूम पड़ जाता है कि इनकी औकात कितनी है, गहरा इल्म किसको कहते हैं, सतही इल्म किसको कहते हैं, ये वाकई समझ में आता है। बहरहाल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अम्मा बाद, अपने खुतबों में आप कहते हैं, फइन्ना खैरल हदीस किताबुल्लाह व खैरुल हुदा हुदा मुहम्मद व शरुल उमूर मुहदसातुहा व कुल्लु बिदअतिन ज़लालाह। आप कहते अम्मा बाद, खुतबे में कहा जाता है जब असल बात बयान की जाती है, मुकदमात के बाद जब गुफ्तगू शुरू होती है अम्मा बाद कहा जाता है, कहा कि सबसे बेहतरीन बात अल्लाह की किताब है और सबसे बेहतरीन हिदायत मुस्लिम की रिवायत में हुदा है, नसई की रिवायत में हदी है, हदी अमली उसवा को कहते हैं, हुदा रहनुमाई को कहते हैं, व खैरुल हुदा हुदा मुहम्मद और सबसे बेहतरीन हिदायत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत है, व शर्रुल उमूर मुहदसातुहा और सबसे बदतरीन चीज़ें दीन में नई नई ईजाद की हुई चीज़ें हैं, व कुल्लु बिदअतिन ज़लालाह और हर बिदअत गुमराही है। हर बिदात क्या है, गुमराही। बिदात दीन में होती है कि दुनिया में, दीन में होती है। वो शरुल उमूर, जैसे हदीस में आपने फरमाया कि मन अहदथा फी अम्रिना हादा, जो नया कुछ निकाले हमारे इस अम्र में, इस दीन में,
अमर से मुराद यहां क्या है? दीन है, क्योंकि वो अमर किसका है? अल्लाह का अमर है, अल्लाह का हुक्म है। पूरा दीन, दीन पर अमल करना, दीन के सारे अहकामात किधर से आए हैं? इत्तबिउ मा उन्ज़िला इलैकुम मिन रब्बिकुम, उस चीज की पैरवी करो जो तुम्हारे रब की तरफ से नाजिल की गई है। तो सारा दीन कहां से आया है? रब की तरफ से, अल्लाह का हुक्म है। तो जो हमारे इस दीन में कोई नई चीज निकाले, मा लैसा मिन्हु, या बाद रिवायत में मा लैसा फीही, जो इस दीन में नहीं था पहले, फहुवा रद्दुन, वो रद्द कर दिया जाएगा। जो दीन में नहीं है वो रद्द हो जाएगा। तो मालूम है कि बिदअत का ताल्लुक जो है, इहदाफ का जो ताल्लुक है, ये दीन से है। अब लोग दौड़े दौड़े आ जाते हैं कि बल्ब भी बिदअत है, बटन भी बिदअत है, घड़ी भी बिदअत है, चश्मा भी बिदअत है, माइक भी बिदअत है, मोबाइल भी बिदअत है, एरोप्लेन बिदअत है, कूलर, हीटर, एसी, गाड़ी, मोटर, सब बिदअत है। अल्लाह के बंदे, हदीस में क्या है? मन अहदथा फी अम्रिना हाज़ा, हमारे इस अम्र में, अम्र की दो किस्में, याद रखिए इस बात को, अम्र की दो किस्में, उमूर की दो किस्में, एक दीनी उमूर, दूसरे दुनियावी उमूर। एक दीन का अम्र है मामला, अम्र किसको कहते हैं? मामला। एक दीन का मामला है, दूसरे दुनिया का मामला है। दीन के मामले में बिदात होती है, दुनिया के मामले में नहीं। दुनिया के मामले में क्या है? अंतुम अअलमु बि अम्रि दुनियाकुम, दुनिया के अम्र के बारे में क्या कहा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? तुम दुनिया के, अपनी दुनिया के अम्र को ज्यादा जानते हो, यानी तुमको ज्यादा मालूम है, जो चाहे करो। तो उसमें आदमी आजाद है, दुनिया के अम्र में, दीन के अम्र में पाबंद है। लिहाजा बिदात किस में आती है? दीन के अम्र में। दुनिया के अम्र में बिदात आती नहीं। आपको कार में सफर करना है या बाइक में या साइकिल चलाओ, आपकी मर्जी भाई, जो चाहे करो आप, उसमें दो पहिए लगाओ, चार लगाओ, आपकी मर्जी। बड़ी बिदात है, चार पहिए की साइकिल कहां से लाए? उसकी मर्जी भाई, कोई मसला नहीं है। दीन में बिदात होती है, दुनिया में नहीं। इंसान की यानी सआदत में से ये कि उसके पास दो चीजें हों, एक उसके पास तफरीक की इस्तेदात हो, दूसरे तरजीह की सलाहियत हो। तफरीक और तरजीह अगर ना हो सके उससे, ऐसा आदमी दुनिया में नाकाम होता है, इल्मी एतबार से, फहम के एतबार से, हिदायत के एतबार से। तफरीक करना दुनिया में, दीन में, हक में, बातिल में, खैर में, शर में, बिदात में, सुन्नत में, तौहीद में, शिर्क में, हक में, बातिल में, सही में, गलत में, अफदल में, मफदूल में, वाजिब में, मुस्तहब में, है ना, हराम में और हलाल में, इनमें फर्क करना, अगर ये फर्क नहीं कर पाए तो आदमी गुमराह हो जाएगा। सूद में और तिजारत के नफा में, आम औरत ने औरत में और महरम औरत में फर्क करने आना चाहिए आदमी को। तो बहुत सारे मामलात हैं, उनमें अगर तफरीक की सलाहियत उसमें नहीं है, वो मिक्सअप कर देता है, मिक्सअप करने की वजह से एक का हुक्म दूसरे पर लगा देता है और मसला खराब हो जाता है, खराब हो जाता है। जैसे कोई आदमी कहे कि देखो फलां की बीवी है, अपने भाई से पर्दा नहीं कर सकती है, तो मेरे भाई से क्यों करे? शोहर, शोहर अपनी बीवी से कहे, भाई भाई होता है, भाई आखिर भाई है, तो बीवी से कहे तुम अपने भाई से पर्दा करती हो? कहे नहीं, मेरे भाई से क्यों करती हो? वो भी भाई है, ये भी भाई, समझ में आ रही है? थोड़ा सा मोटी मिसाल देने से थोड़ा याद भी रहता है, ये भी भाई, वो भी भाई, मेरे भाई ने क्या बिगाड़ा है? मेरे, तुम क्या करते हो? तासुब करते हो। तो ये क्या जाहिल आदमी, क्यों? इसलिए कि इसको फर्क मालूम नहीं है, उसके भाई, उसका भाई महरम है, इसका भाई उसके लिए क्या है? मौत। इसका भाई क्या है? मौत है, देवर उसके लिए मौत है, तो इससे उसको पर्दा है। इसी तरह से सूद और तिजारत का नफा, इस तरह की कई चीजें हैं, तफरीक उसको आना चाहिए। तफरीक अगर नहीं कर सकता है तो गुमराह हो जाएगा। आमतौर से बिदाती हजरात तफरीक नहीं कर पाते हैं दीन के अम्र में और दुनिया के अमर में, चूंकि वो दुनिया के अमर को जायज मानते हैं और अहले सुन्नत भी जायज मानते हैं,
तो कहते देखो जो तुम उसको मानते हो वो नया है, एकदम मॉडर्न है, एकदम इस दौर का है, इसको तुम जब इस्तेमाल करते हो और एरोप्लेन में बैठ के हज को जाते हो, तो जब ये चल जाता है नया होने के बावजूद तुम ऊंट पे तो नहीं जा रहे ना, तो फिर बाकी सारी बिदातें चलती हैं। तो उस मुबाह चीज की वजह से, उसमें फर्क न करने की वजह से, उस मुबाह को दलील बनाकर वो आदमी सारी मुहर्रमात को, बिदात को अपने लिए हलाल कर लेता है और इसको गुमराह बताता है कि देखो तुम एक चीज को मानते हो दूसरे को नहीं मानते हो। तो ये जो है जहालत है, दूसरे तरजीह उसको देने आना चाहिए कि कौन सी चीज किससे ज्यादा अफजल है। जैसे मिसाल के तौर पर बाद लोग समझ में नहीं आता है उनको, अजान हो रही है, इब्न कय्यिम ने अलवाबिल सही में जहां तक मुझको याद ये बात बयान की है, अजा यानी तफजीलात कैसी होती दीन में। एक आदमी मसलन बैठा है और अजान हुई और वो कुरान पढ़ रहा था, नादान आदमी क्या कहेगा, अजान किसका कलाम है, अजान कुरान में है नहीं, मुनकिरीन हदीस यही तो हम बोलते हैं ना कि अजान कुरान में नहीं है, तो अजान कुरान में नहीं है, अजान के अल्फाज कुरान में नहीं है। अब वो आदमी कुरान पढ़ रहा है, तब वो अजान का जवाब दे या तिलावत करे, तो कम इल्म आदमी कहेगा उसको कुरान पढ़ना चाहिए, अजान का जवाब अफजल कौन सा है, और लोगों को कलाम बनकर दिया पढ़ते पढ़ते, कुरान छोड़ के तो अजान का जवाब है, अफजल ये है कि वो है। तो बाज औकात के एतबार से, तौकीद के एतबार से बाज आमाल मुअक्कत होते हैं और बाज आमाल मुतलक नवाफिल होते हैं। मुतलक नफल पर मुअक्कत हुक्म को तरजीह दी जाएगी, उसको अब कुरान बंद कर देना चाहिए या रोक देना चाहिए पढ़ना और अजान का जवाब देना चाहिए, समझ में नहीं आता है। कुरान वो बाद में भी पढ़ सकता है, वो इख्तियारी है, वो खुद से पढ़ रहा है, अभी पढ़े, अब उसको मिसाल के तौर पर पेशाब पाखाने की हाजत आए तो बंद करके नहीं जाएगा, बीवी का फोन आए तो मस्जिद में आकर बंद करके नहीं जाएगा, जाएगा, हंस रहे हैं आप लोग जाएगा, कोई मेहमान उसका आ गया बुला लिया उसको, हाँ दौड़ के जाएगा, शेख दौड़ के जाएगा, डर के, हाँ अब हर एक बराबर बता रहे हैं कितनी किस्में उसकी दौड़ने की, अब जाएगा तो वो छोड़ सकता है। तो अजान के लिए अजान का हुक्म है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जब अजान हो उसका जवाब दो, लेकिन कुरान मुतलक इबादत है, वो नफल है, अपने तौर पर पढ़ रहा है, रोक भी सकता है जब चाहे चाहे, और उसके बाद जवाब देने के बाद बकिया पढ़ सकता है। तो उसको तरजीहात जिंदगी में अगर मालूम ना हो तो बहुत सारी बड़ी बड़ी नेकियां वो खो देता है। तो ये दो चीजें हैं, अहले बिदात को उमूमन ये दोनों चीजें नसीब नहीं होती हैं। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि टोपी मार पीट करके छाती पे सवार होके पहना देंगे, लेकिन दाढ़ी भी पहनाएंगे और पजामा टखनों से नीचे चल जाएगा, लेकिन टोपी पहनना जरूरी है लेकिन पजामा नीचे गया तो चल जाएगा। इस तरह की कई बातें, उनको तरजीहात मालूम नहीं होती, ये कितना अहम और ये कितना अहम है, ये कितना अहम है और दूसरा कितना अहम है, तरजीहात उनके पास नहीं होती है। उनकी तरजीहात नफ्स और ख्वाहिश की बुनियाद पर होती है, उनकी तरजीहात अपनी अकल की बुनियाद पर होती है, जिसको अफजल समझे, जिसको अफजल, मिसाल के तौर पर काबा को पीठ दिखाएगा, दरगाह को नहीं दिखाएगा। मिसालें हम शुरू करें तो पब्लिक से भी मिसालें बहुत सारी आएंगी, तो उनके पास तरजीहात नहीं होती है। हालांकि ये भी कोई उसूल नहीं कि आदमी काबा को पीठ न दिखाए, लेकिन उसके पास फजीलत है, वो कहता नहीं इसकी फजीलत है, इसको पीर को पीठ दिखाना नहीं चाहिए, लेकिन काबा को पीठ दिखा रहा, दरगाह को दिखा रहा, मुनासिब नहीं समझता, लेकिन काबा को दिखाएगा। तो ये जहालत उन लोगों की होती है कि उनके पास फजीलत का कोई मेयार नहीं होता है, किसी को भी अफजल बना देते हैं। बहरहाल तो हदीस में फरमाया कि मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुवा रद्द, कोई ऐसा काम करे जिसका हमने हुक्म नहीं दिया है तो क्या हो जाएगा, रद्द हो जाएगा। लैस अलैहि अमरुना, जो इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह ने जो इसकी यानी कैद बताई है बिदात की, मा लम यअमुर बिही अम्र इजाबिन वल इस्तिहबाब, कि जिसका हुक्म नहीं दिया है ना अल्लाह ने ना उसके रसूल ने। इसी तरह से हदीस में खुदा आपने फरमाया कि मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना, जिस पर हमारा हुक्म नहीं है। तो बिदाती के रद्द के लिए आपको हर हर बिदात के रद्द की दलील की जरूरत नहीं है, अगर वो कहे मना कहाँ है बताओ, हम जो मिलाद नबी मना रहे हैं मना किधर है, हम जो फातिहा दे रहे हैं मना किधर है,
आपको फातिहा या मिलाद नबी के खिलाफ की दलील की जरूरत नहीं है, एक दलील काफी है, ये जवाब में कलीम में से मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैसा मिनहु फवरद, मन अमिल अमलन लैसा अलैहि अमरुना फवरद। उससे पूछिए ये जो आप कह रहे हैं ये अल्लाह ताला ने हुक्म दिया इसका नहीं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया नहीं। तो अगर अल्लाह के रसूल ने हुक्म नहीं दिया है तो एक हदीस तुमको सुनाता हूँ, जिस काम का हमने हुक्म नहीं दिया है वो करेंगे तो रद्द हो जाएगा, तुम इस पे सवाब की नियत रखते हो? हाँ सवाब मिलेगा, कहा रद्द हो जाएगा तो जो चीज रद्द हो जाएगी वो दीन नहीं हो सकती है। जो चीज रद्द हो जाए जिसके फेल पर ही रद्द हो जाए वो मुजरद फेल उसका रद्द हो, देखिए नमाज पढ़ रहा नमाज भी रद्द हो सकती, कल को कोई ना कहे कि नमाज भी दी देगी, नमाज की शरायत पूरी नहीं करने की वजह से रद्द होगी, लेकिन नमाज जैसी बताई गई है वैसी पढ़ेगा तो कबूल होगी। लेकिन ये अमल करने पर ही रद्द हो रहा है, ये नहीं कहा कि बिदअत अगर ठीक ढंग से नहीं करेगा, दिल लगा के अच्छे जो है फातिहा नहीं देगा या फातिहा में मिठाई अगर खराब किस्म की लाएगा तो रद्द हो जाएगा, ऐसा नहीं, अमल ही रद्द हो जाएगा। मुजर्रद फेल उसके रद्द की दलील है, क्यों? क्योंकि वो अमल साबित शुदा नहीं है, उसका गैर साबित शुदा होना उसके रद्द की दलील है। तो हमारे इस दीन में अब से पूछा जाएगा जो आप कर रहे हैं ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करने के लिए नहीं कहा, ठीक है कौली हदीस नहीं फेली एतबार से, क्या रसूल का इस पर अमल रहा है? क्या सहाबा के अमल को आपने देखा उस पर सुकूत इख्तियार किया? नहीं। क्या उस जमाने में होता था? नहीं। मन अहदथ फी अमरिना हादा मा लैसा मिन्हु फहुव रद्द, जो हमारे इस दीन में कोई ऐसी चीज निकाले जो पहले उसमें नहीं थी नहीं है तो रद्द हो जाएगा। तो रसूल के जमाने में अगर वो नहीं था रद्द हो जाएगा, ऐसी कोई इबादत आज ईजाद नहीं की जा सकती है जो सवाब के एतबार से की जाए और उस पर सवाब की उम्मीद की जाए उसको दीन बनाया जाए, नहीं है। तो मालूम है कि बिदात मरदूद हैं, बिदात क्या है? मरदूद है। इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं सलफ का तरीका यही था कि वो बिदात से नफरत करते थे और सुन्नत से महब्बत करते थे, सुन्नत का एहतमाम करते थे और बिदात से रोकते थे, खुद तो बिदात करते ही नहीं थे दूसरों को भी करने देते नहीं थे। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रदी अल्लाह तआला फरमाते हैं इत्तबिउ इत्तिबा करो, यानी सुन्नत की इत्तिबा करो, इत्तबिउ वला तबतदिउ बिदाते ना घड़ो, फ़कद कुफीतुम तुम्हारे लिए किफायत कर दी गई है, फ़कद कुफीतुम जितना दीन तुमको इत्तिबा के लिए दिया है काफ़ी है और बढ़ाने की जरूरत नहीं है, फ़कद कुफीतुम जितना दीन तुमको दिया गया है वो तुम्हारी नजात के लिए काफ़ी है, अल्लाह के तकरुब के लिए काफ़ी है, जन्नत पाने के लिए काफ़ी है, दुनिया में कामयाब होने के लिए काफ़ी है, फ़कद कुफीतुम इत्तिबा करो बिदअत मत करो, फ़कद कुफीतुम मालूम है कि जितना दीन, इसलिए हम ये देखिए तसव्वुफ में क्या है, एक साहब किताब लिखी अशरफ अली थानवी, उन्होंने क्या कहा उसमें, कहा कि ये जो बाज़ लोग कहते हैं कि ये अशगाल और इसी तरह से जो भी उनके सूफियों के अमाल होते हैं औराद वो भी जो भी करते हैं अपनी तरफ से, तो कहा कि उस जमाने में नहीं थे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, क्या आदमी हक हू इस तरह से झटके लगाए, आजकल वैसे भी गर्दन लोगों की खराब है, कुछ हो गया तो उसकी कोई जिम्मेदारी भी नहीं ले सकता स्पॉन्डिलोसिस, तो कहा कि ये जो झटके वगैरह लगाना अशगार जो है सूफियों के उस जमाने में नहीं थे, तो फिर ये बात के जमाने में आ गए कोई इतराज कर सकता है? कहा कि उस जमाने में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत ही सहाबा के लिए काफी थी, बाद में जब आपकी सोहबत न रही तो फिर जाके इन अशगाल और इन अफाल के ईजाद करने की जरूरत पेश आई। आप सोचिए अहले हदीस का कहना है कि दीन के तीन शोबे हैं बड़े, अकायद फिक्र और सुलूक, हदीस जिब्रील में तीनों हैं, अकायद है ईमान, इसी तरह से फिक्र है अफ़ाल इबादत नमाज ये वो इस्लाम, और तीन है सुलूक एहसान, इन तीनों में हमारे लिए एक इमाम काफ़ी है, इन तीनों में हमारे लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा काफ़ी है। लेकिन आप देखेंगे कि तसव्वुफ वालों ने बहुत सा नया निकाला और उसमें क्या कहा, बहाना उसका ये है
उस जमाने में रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत काफी थी, आपकी सोहबत में सहाबा रहते थे, उनका ईमान ताजा था, उनका दीन तकवा सब अच्छा था। जब आप दुनिया से चले गए फिर एडिशनल सपोर्ट की जरूरत पेश आई तो ये झटके उसका सपोर्ट बन गए, ये अशगाल क्या हो गए, उसके सपोर्ट बन गए। अब मानने वाले के लिए तो डूबते को तिनके का सहारा काफी, करना ही जब है तो आदमी कोई ना कोई बहाना ढूंढ लेगा, लेकिन ये कोई दलील है? तो आदमी कहे, कोई आदमी सोचे कि सही बात बिल्कुल सही है, उस जमाने में गुनाहों से रुकने के लिए इन सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर, 5 नमाजें काफी हो जाती थी, अभी तो 50 पे वापस आना पड़ेगा, क्योंकि अब क्या है, इतना बिगाड़ है कि उस बिगाड़ को साफ करने के लिए और उसको बड़ा ब्रेक चाहिए गुनाहों से रुकने के लिए। 5 नमाजों का ब्रेक आज काफी हो रहा, गुनाह बढ़ते जा रहे हैं, तो 5 की बजाय 15 तो कम से कम करो। मौली साहब आप कल से कितनी नमाजें पढ़ाओ? 15। 24 घंटे में 8 घंटे तो हम सोएंगे, बच गए जो घंटे, कितने बचे? 16 ना, 16 में हर घंटे पे हम लोग आएंगे। चलेगा ऐसा? कल को कोई भी आदमी ये दलील निकालेगा कि उस जमाने में जितना दिन काफी था आज उतना काफी नहीं है, ये अल्लाह पर झूठ है। साहबी क्या कह रहे हैं छोटे से जुमले में, इन लोगों ने इस तरह की सारी जितनी भी खुराफात हैं एक कचरे के डिब्बे में उन्होंने डाल दिया उसको। फकत कुफीत, तुम्हारे लिए काफी है, जित तुम्हारे लिए किफायत कर दी गई, जो दीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लाए थे वह क़यामत तक के लिए काफी है, वह क़यामत तक के लिए काफी है, उसमें किसी इजाफे की जरूरत नहीं है। तो ये जो चीज है, इमाम दारमी ने इस रिवायत को नकल किया। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं, अपना तरीका सलफ का तरीका बताते हैं, सहाबा का तरीका बताते हैं, क्या कहते हैं? इन्ना नक्तदी वला नबतदी, हम इक्तिदा करते हैं, फॉलो करते हैं, इब्तिदा नहीं करते, इनोवेट नहीं करते, हम जितना साबित शुदा है उसके पीछे पीछे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और हमसे पहले असलाफ की इक्तिदा करते हैं, उनको फॉलो करते हैं, उनकी पैरवी करते हैं, हम इब्तिदा नहीं करते हैं, नया कुछ अपनी तरफ से नहीं निकालते। वनत्तबिउ वला नबतदिउ, हम इत्तिबा करते हैं, इब्तिदा बिदाते नहीं करते, हम इत्तिबा करते हैं, सुन्नत की इत्तिबा करते हैं, बिदाते नहीं निकालते। वलन नदिल्ला मा तमस्सकना बिल अथर, हम कभी गुमराह नहीं होंगे जब तक कि हम आसार को थामे रहे। आसार कुरान और सुन्नत की दलीलें हैं, सलफ के आसार, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित शुदा रिवायात, जब तक कि हम हदीसों को, सहाबा के अकवाल अफाल को थामे रहे अपने पहले सलफ के, हम कभी गुमराह नहीं होंगे। तो मालूम हुआ कि दलील की पैरवी की जाती है, नहीं है कि एक आदमी अपनी तरफ से दीन में कुछ भी निकालने वाला बने। शर्ह उसूल एतिकाद अहले सुन्नत वल जमाअ में इमाम अल-लालकाई ने इसको रिवायत किया है। इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, इन्नकुमुल यौमा अलल फितरा, आज तुम फितरत पर हो, फितरत से मुराद वो दीन जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए जिसमें कोई तगैयुर नहीं, फितरत अल्लाह लती फतरन नास अलैह ला तब्दील लखल्किल्लाह, वो फितरत जो अल्लाह का पाकीज़ा दीन है जिसमें किसी किस्म की जाहिलियत, रस्म व रिवाज, बिदात, इंसानी अफकार व आरा की कोई मिलावट नहीं है, खालिस अल्लाह का दीन तौहीद वाला। इन्नकुमुल यौमा अलल फितरा, आज तुम फितरत वाले दीन पर हो, व इन्नकुम सतुहदिथूना व युहदथु लकुम, एक दौर आएगा बाद में, मुसलमानों से खिताब करके कह रहे हैं कि तुम बिदातों में वाक़े होगे, तुम बिदातें घड़ोगे, और व युहदथु लकुम, और तुम्हारे लिए लोग बिदातें घड़ेंगे। बाद के दौर में लोग, मुसलमानों में से कुछ लोग बिदातें घड़ेंगे और उनके लिए घड़ी जाएंगी, जैसे बादशाहों के लिए नई नई बिदातें लोग निकालेंगे, बिके हुए मौलवी बादशाहों के लिए उन्होंने कई खुराफात निकाली, आपको नहीं जाना है हज को, ठीक है यही आपको बना के दे देते हैं, हुसैन रज़ी अल्लाह तआला का मकबरा इसी के तरफ घूमते रहो। तो इस तरह की कई चीज़ें लोगों ने अपने तौर पर बना ली है, फलानी दरगाह पे जाओ, वहाँ अगर आप इतनी मरतबा चक्कर काटोगे तो इतना आपका एक हज के बराबर सवाब मिलेगा, तो तुम्हारे लिए बिदात निकाली जाएंगी। फ़ाइदा रही तुम मुहदसातिन, लिहाजा जब बाद के दौर में तुम किसी बिदात को देखो, فَعَلَيْكُمْ بِالْهَدْيِ الْأَوَّلِ, तो तुम्हारे लिए वही पिछला पुराना तरीका काफी है। तुम्हारे लिए कौन सा तरीका है? कुछ नया नहीं, पुराना, वही पुराना, कौन सा पुराना?
نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ، الہدی الاول، وہ سب سے پہلا اسوہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا اور صحابہ کا تھا، وہی تمہارے لیے اس کا التزام ضروری ہے. لہذا بعد کے دور میں آج ہم لوگ کہتے ہیں سلف کا منہج، سلف کا منہج، واپس پہلے پیچھے پلٹو، لوگ کہتے ہیں یہ کیا نیا لا رہے ہیں. بگاڑ کے دور میں، افتراق کے دور میں، اختلاف کے دور میں سلف کے منہج کی طرف رجوع کرنا یہ نجات ہے. یہ آگے بھی ہم اور احادیث میں اس پہ گفتگو انشاءاللہ کریں گے. تو امام الدارمی نے اس کو روایت کیا ہے اور اسی طرح سے امام اللالکائی نے بھی، اور ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری میں بھی اس کو ذکر کر کے اس کی تصحیح کی ہے، اور اسی طرح سے امام المروزی نے بھی السنہ میں، اور ابن بطہ نے الابانہ میں اس کو روایت کیا ہے، اور یہ بہت ہی اہم روایت ہے، اس کو یاد رکھنا چاہیے. ابن عون کہتے ہیں کہ بدعت کا نقصان کیا ہوتا ہے؟ خواہش کی پیروی کرنے والا ایک آدمی پابند ہوتا ہے، بالکل پابند چلتا ہے اصولوں کے، سنت کا پابند ہے، دلیل کا پابند ہے، وہ دلیل کے مطابق اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرتا ہے، اپنے مطابق دلیل کو ایڈجسٹ نہیں کرتا. یہ طریقہ اہل حق کا ہوتا ہے. جب وہ ایسا چلتا ہے تو سیف رہتا ہے، لیکن جب آدمی اس سے نکل جاتا ہے تو شیطان اس کو اچک لیتا ہے. شیطان جب اس کے پیچھے پڑ جاتا ہے تو اتنا دور لے جاتا ہے کہ کبھی وہ مرتد بھی ہو سکتا ہے، اس کو ارتداد تک لے جاتا ہے، کفر یا باتیں اس کی زبان سے نکلتی ہیں. محمد ابن سیرین کے بارے میں ابن عون کہتے ہیں کان محمد ابن سیرین یرا ان اسرع الناس ردتا اہل الاہواء. کہتے ہیں کہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ کی رائے یہ تھی کہ سب سے زیادہ تیزی سے مرتد وہی لوگ ہوتے ہیں جو بدعتی ہوتے ہیں. یہ بدعتی لوگ ہوتے ہیں، خواہش پرست لوگ ہوتے ہیں. اہل الاہواء سلف کی مصطلح میں بدعتیوں کو، بدعت کی پیروی کرنے، بدعت کو پسند کرنے والوں کو کہا جاتا ہے، کہ دین میں اپنی طرف سے نیا کچھ ڈالنے کو، داخل کرنے کو اچھا سمجھے آدمی، اس کی تحسین کرے بدعت کی، اچھا ہی تو ہے نا، کیا برا ہے. ایسا اگر کوئی آدمی، تو کہتے ہیں کہ ان اسرع الناس ردتا اہل الاہواء، مرتد ہونے والے زیادہ تر تیزی سے مرتد ہونے والے کون لوگ ہوتے ہیں؟ اہل الاہواء، خواہش پرست لوگ، بدعتی لوگ، اپنی رائے اور اپنے فلسفوں کی پیروی کرنے والے لوگ. سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں البدعۃ احب الی ابلیس من المعصیہ، المعصیہ یتاب منہا والبدعۃ لا یتاب منہا. معصیت کیا ہے؟ اللہ نے جو حکم دیا ہے اس کو توڑنا، اللہ نے جو حکم دیا ہے اس کو توڑنا، یہ معصیت ہے. اللہ کے امر کی خلاف کرنا، یہ معصیت ہے. سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابلیس کو معصیت سے زیادہ بدعت پسند ہے. معصیت کیا ہے؟ کہ جو کرنے کو کہا تھا وہ نہیں کرنا. بدعت کیا ہے؟ جو نہیں کرنا تھا وہ کرنا. کہتے ہیں کہ معصیت سے زیادہ ابلیس کو بدعت پسند ہے. کیوں؟ المعصیت یتاب منہا والبدعت لا یتاب منہا. اس لیے کہ معصیت سے آدمی توبہ کر لیتا ہے لیکن بدعت سے آدمی توبہ نہیں کرتا ہے. روزہ توڑ دیا کسی نے، یا منکرات میں سے، معاصی اس کے لیے بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے، تو منکرات میں واقع ہوا، شراب پی لی. اب شراب پی تو لی لیکن بعد میں خطبہ سنا مولوی صاحب کا تو بہت خراب لگا، میں غلط آدمی، برا آدمی ہوں، رو دھو کہ اللہ سے معاف کر لے، اللہ آج کے بعد کبھی نہیں کروں گا. تو گناہ کا احساس گناہگار کو ہوتا ہے. معصیت کا نقصان اگرچہ ہے لیکن ایک فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کی بصیرت ختم نہیں ہو جاتی، اس کا احساس جرم اگر باقی ہو تو یہ بھی خیر ہے. شر یہ ہے کہ انسان سے احساس جرم ہی ختم ہو جائے، اس سے زیادہ شر یہ ہے کہ جرم کے بعد ثواب کا احتساب انسان کے دل میں پیدا ہو، یہ سب سے بڑا خطرناک معاملہ ہے. کہ آدمی کرے ہلاکت والا کام اور اس کو ثواب سمجھ کے کرے اور اللہ کا تقرب سے چاہے، تو یہ کتنی خطرناک چیز ہے. یعنی ایسے جیسے ایک آدمی مثال کے طور پر شراب پیے اور بسم اللہ کہہ کے پیے، شراب پیے برکت کے لیے بسم اللہ بول رہا ہوں، کفر ہے. کہ ایک آدمی اس طرح سے کرے تو یہ آدمی بیوقوف آدمی، جاہل آدمی ہے، اس کو معلوم نہیں حرام حلال کا معاملہ کیا ہے،
सवाब की नीयत से अगर ऐसा काम करता है बाज़ोकत काफी भी वाकई होता है। इसीलिए कहते हैं कि अक्सर जो है तेजी से रिद्दत की तरफ इर्तिदाद की तरफ जाने वाले कौन होते हैं, तल्लाबा। तो कहते हैं कि बिदात ज्यादा महबूब है, क्यों? इसलिए कि मासीत से आदमी तौबा तो कर लेता है लेकिन बिदात से नहीं करता। क्यों नहीं करता है? इसलिए कि वो बिदात को गुनाह समझता ही नहीं है। अगर वो गुनाह समझता तो तौबा करता। तो इबलीस क्या करता है, एक आदमी को ऐसे काम में लगा देता है कि वो उससे गुनाहगार बाकी रहे, तौबा ना करे। तो बिदात ज्यादा भयानक जुर्म है, वो दूसरे जरायम से ज्यादा। सलफ की इस कौल से मालूम होता है कि सलफ के नजदीक दीगर गुनाहों से बढ़ के खतरनाक गुनाह कौन सा है, और उसकी बुराई भी यही क्या चीज कम है कि इंसान से तौबा की तौफीक सलब हो जाए, उसे तौबा नसीब ना हो, इससे बढ़ के वो बुराई क्या हो सकती है। तो ये शर्ह सुन्ना में इमाम अल-बगवी ने इसको रिवायत किया है। बाद लोग कहते हैं कि बिदात अच्छी भी होती है। बिदात क्या होती है, कुछ बिदातें उन्होंने तफरीक की है। कैसी तफरीक है, जो सुन्नत के मुखालिफ हो वो बिदात बुरी, और जो सुन्नत के मुखालिफ ना हो वो सुन्नत अच्छी। हाँ, वो बिदात अच्छी, जो सुन्नत के मुखालिफ ना हो बिदात अच्छी। इस तरह की तफरीक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है। आपने क्या फरमाया, कुल्लु बिदातिन दलाला व कुल्लु दलालतिन फिन्नार। हर बिदात गुमराही है और हर गुमराही का अंजाम जहन्नम है। तो जहन्नम सगीरा गुनाहों के लिए आता है नहीं, उनका तो कफारा नहीं क्यों से हो जाता है। इन तजतनिबू कबाइरा मा तुनहौना अन्हु नुकफ्फिर अन्कुम सय्यिआतिकुम। अगर तुम बड़े बड़े गुनाहों से बचते रहो तो तुम्हारे छोटे गुनाहों का हम कफारा कर देंगे। तो छोटे गुनाह तो वैसे ही नमाज से और बहुत सारी नेकियों से माफ होते रहते हैं। यहाँ क्या कहा कि कुल्लु बिदअतिन दलाला, इसको गुमराही करार दिया और कहा कि इसका गुमराही का अंजाम क्या है, जहन्नम की आग। ये छोटा गुनाह नहीं है, जिस पर जहन्नम की वईद हो कबीरा होता है, और इससे बढ़ के गुमराही और बुराई उसमें क्या होगी कि एक इंसान अल्लाह के दीन में दखलंदाजी करे। आपकी गाड़ी आप बाहर खड़ी कर दिए, सफेद रंग की थी, किसी ने कहा धूल लग लग के खराब दिखाई देती है, क्या करें इसको, लाल रंग की बना दिया उसको बाहर। अपने पैसे से पेंट लाया, अपने पैसे पैसों से पेंट ला के क्या कर दिया उसने, आप पूछा उसने नमाज के बाद कौन सा रंग आपको पसंद है, आपने कहा नीला रंग पसंद है, ठीक है। आप रात को सो गए, रात सुबह उठ के ढूंढ रहे गाड़ी कहाँ है, आपकी गाड़ी नहीं मिल रही आपको, नंबर तो मेरा लेकिन रंग दूसरा है, यही मेरी गाड़ी है। आपसे आगे चाहे कि कैसा अच्छा किया ना मैंने, आप क्या करेंगे उसको, आप कोई अगर मजबूत आदमी हो तो वही पे उसकी पिटाई कर देगा, उसका रंग बदल देगा, क्यों? ये अच्छी चीज नहीं, क्यों? मेरी चीज है, मेरी चीज, मेरी मर्जी से मैं जो चाहे रंग रखू, तो कौन होता है उसको बदलने वाला। आप टेलर के पास गए, अब आपने उसको जुब्बा सीने के लिए कहा, उसने आपके लिए कुर्ता और लुंगी बना के दे दी उसकी कहा इसमें आप बहुत अच्छे लगते, कपड़ा मेरा, पैसे मैं दिया, तो तेरी मर्जी से बनाने के बजाय मेरी मर्जी से तुझको बनाना चाहिए, क्योंकि मेरे पैसे, मेरा कपड़ा, सब मेरा मामला है, तू होता कौन है। आप सोचिए, मोटी मोटी मिसालें, आदमी अपने उमूर में दखलंदाजी पसंद करता नहीं। आपकी नाना जान गांव से आई या नानी, आपकी सास आई, ये मिसाल तो ठीक है। आपके घर में फ्रिज यहां रखा हुआ है, ये फुला चीज यहां रखी हुई है, फुला चीज यहां रखी हुई, आप गए जॉब पे दो एक दिन के सफर के लिए गए तो टाइम ज्यादा मिलता है उसमें। अब सास ने क्या किया, ये सब तुम्हारी तरतीब गलत है घर की, ये कमरा किचन नहीं होना चाहिए, यहाँ खिड़कियां नहीं है, ये कमरा हटा के यहाँ कर दो, फ्रिज उठा के वहां कर दो, जूते यहाँ नहीं वहां रखो, फुला पलंग यहाँ नहीं वहां रख दो, पंखे निकालो ये उधर लगा दो, पूरा घर बदल दिया है। आप आने के बाद क्या करेंगे, पसंद करेंगे इसको, नहीं पसंद नहीं करेंगे, मेरा घर है, बीवी से झगड़ा हो जाएगा आपका, क्या है, अम्मा को भेजो वापस, और मेरा घर खराब कर दिया पूरा, ये मेरा घर है। सास से क्या कहेगा, घर किसका है, आपके घर में, आपको कहीं भी लगा, छत पे लगा ले पंखे लगा, आप जाके मेरे घर में पंखा यहीं रहेगा, मेरे घर में फ्रिज यहीं रहेगा, आप अपने घर के बारे में जानते हो, ये मेरी हुदूद है,
इसके बाहर आपको जो करना है करो, मेरी हद में आप नहीं कर सकते, मेरे घर में आप नहीं कर सकते। जो आदमी अपने घर के बारे में जूते चप्पल पंखे और खिड़की के बारे में जानता है, अल्लाह के दीन की हुदूद में अपनी मर्जी से कुछ भी करे, इसका दीन है ये? अल्लाह का दीन है। अल्लाह के दीन में तू अपने दिल से कुछ भी कर सकता नहीं। यहाँ ये होना चाहिए, वहाँ वो होना चाहिए, इस तारीख को ये मनाना चाहिए, इस वक्त पे ये जिक्र करना चाहिए, फलां वक्त पे पहले आगे पीछे 11 दुरूद पढ़ो। नए नए हाँ खुराफात लोग लेकर आ रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे ख्वाब में आए और कहा कि आगे पीछे 11 11 मरतबा दुरूद पढ़ो, ऐसा करो, कुछ भी लोग लेकर आते हैं। हम अपने दिल से दीन में कुछ भी इजाफा कर सकते नहीं। पुराने जमाने में शेख अहमद का ख्वाब एक आता था, मस्जिद के बाहर हर जुमा को बैठता था, ख्वाब देखा अब गुनाह बढ़ गए हैं, ऐसा हो गया। शेख बिन बाज ने तरदीद भी की उसकी। तो लोग अपनी तरफ से दीन में कुछ भी लाते हैं, अपने घर में पसंद नहीं करते हैं, अपने कपड़ों में पसंद नहीं करते हैं, अपने खानों में पसंद नहीं करते हैं, लेकिन अल्लाह के दीन में गोया के तख्त मश्क है सबके लिए, जो जी में आए बढ़ा सके उसमें, जो जी में आए बढ़ा सकते हैं। नहीं चलता ऐसा। तो अल्लाह का दीन, अल्लाह का दीन है, उसको उसकी असल शक्ल में बाकी रखना ये भी दीन है। अल्लाह को, अल्लाह के दीन को उसकी अपनी शक्ल में बाकी रखना ये भी दीन है। तो बिदात हसना नाम की कोई बिदात होती है नहीं, वो बिदात भी क्या है, बिदात सईआ है। अब्दुल्लाह बिन उमर रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कुल्लु बिदअतिन दलाला व इन रआहा अन्नासु हसना, हर बिदात गुमराही है चाहे वो लोगों को भलाई दिखाई दे। हर बिदात क्या है, गुमराही है चाहे वो लोगों को अच्छी दिखाई दे। तो अच्छी है, दिखती है, तब भी वो बुरी है। क्यों? इसलिए क्यों बिदात, उसका बिदात होना ही उसको बुरा बना देता है, चाहे वो कितनी खूबसूरत क्यों ना हो, उसकी खूबसूरती नहीं देखी जाएगी, उसका बुरा होना देखा जाएगा कि अल्लाह की तरफ से वो चीज बुरी करार दी जा चुकी है, रसूल की जुबान से वो बुरी करार दी जा चुकी है, उसको गुमराही करार दिया जा चुका है। गुमराही कभी अच्छी नहीं हो सकती। कोई बोल सकता है कि देखो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुल्लु बिदअतिन दलालाह व कुल्लु दलालातिन फिन्नार, कि हर बिदअत गुमराही है और हर गुमराही जहन्नम है। तो बिदअत अच्छी गुमराही है और अच्छी जहन्नम में जाएगा। बोल सकता है ये सर, अभी बोलो उसको, भाई बिदअत अच्छी है, बिदअत है ना, ठीक है, तो बुरी बिदअत वाले बुरी जहन्नम में जाएंगे और बुरी बिदअत वाले बुरी गुमराही में, अच्छी बिदअत वाले अच्छी गुमराही में और अच्छी जहन्नम में जाएंगे, चलेगा ऐसा? तो जो बिदात के बारे में कुल्लु कुल्लु आप कह रहे हैं, क्या मतलब है उसका? इतना भी अगर नहीं समझ में आता है तो फिर आदमी क्या है? बिदात की तरदीद हर एतबार से की, कहीं इजाजत नहीं दी और ये दरवाजा खोले, नहीं ये बिदात हसना है। तो ये सारी चीजें क्या है, खुराफात है और ये चीज मना है। और सलफ के अखबार आप देखिए, उन्होंने कहा तब आओ वाला तब सदो फकत खुफी, तो इतिबा करो, बिदात मत करो, तुम्हारी किफायत कर दी गई, जितना दीन है शराफत से उसी पर अमल करो, अपनी तरफ से उसमें इजाफे करने की जरूरत नहीं है। तो ये सलफ का तरीका था और इसके बरखिलाफ तरीका क्या है, दीन में बिदातें ईजाद करना और उस पर सवाब की उम्मीद रखना, और जो सुन्नत का एहतमाम करें उनको बुरा करार देना, जो बिदात का रद्द करें उनके दुश्मन बन जाना, उसकी जान के दुश्मन बन जाना। तो ये जहालत है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबकी इस जहालत से हिफाजत फरमाए। तो मैं समझता हूँ आज के लिए इतना काफ़ी है और मज़ीद बात इंशाल्लाह हम कल देखेंगे और आगे के जो निफात हैं इंशाल्लाह अगर हम 8-10 चीज़ें ख़त्म कर दें तो 4 दिन में इंशाल्लाह ये चीज़ें 40 पॉइंट्स हमारे ख़त्म हो जाएंगे। तो अल्लाह ताला हमारे बैठने को कबूल फरमाए। कुल हादा व अस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम। अल्लाह ताला शेख मोहतरम जज़ाए खैर अता फरमाए और उनके इल्म में मज़ीद इज़ाफ़ा फरमाए। आप लोगों का भी शुक्र है कि आप लोग इतने दिलजमाई के साथ शेख की पूरी बातें सुनी और किताब व सुन्नत को अक़वाल सलफ़ की रोशनी में आपके सामने उन्होंने पेश किया। अल्लाह ताला उन्हें इसका बेहतरीन मज़ा अता फरमाए और इंशाअल्लाह हमारा दौरे इल्मिया कल की जो शुरुआत होगी असर की नमाज के फौरी बाद, जिस तरीके से आज आप लोग आए अल्लाह ताला लोगों की हाज़िरी को नशिस्त को कबूल फरमाए, कल भी आप लोगों से उम्मीद है कि आप लोग निकाल कर तशरीफ़ लाएँगे। बड़ी प्यारी बातें मनहज की अकीदे की अक़वाल सलफ़ की रोशनी में आप लोगों को दी जा रही हैं, इसी मेरे भाइयों निजात है, यही असल इल्म है और इसी का हासिल करना हम सब के लिए ज़रूरी है। लिहाजा जो दुआए कफारे मजलिस है उसके उसको पढ़ करके मजलिस के खिताब कराने के जा रहा है और आप लोगों से गुजारिश की जा रही कर असल की नमाज दावा सेंटर पढ़ें। अल्लाह हम सब लोगों को अपने दिन का इल्म हासिल करने की तौफीक दामिन।
سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وجزاكم الله خير. کتابیں ساتھ لے کر کے جائیں کل ساتھ میں لے کر کے آئیں کتابیں ساتھ لے جائیں کل ساتھ میں لے کر کے آؤں کتابیں جزاکم اللہ خیر. السلام اور آصف بھائی کیا حال ہے خیریت سے ہیں؟ السلام علیکم.